So, hope my screen is visible. Yes. Yes. So, the course says Introduction to Data Science. So maybe let me start by asking you, what do you know about data science? What are your thoughts about it? Or for that matter, maybe you can also talk about machine learning, AI. These are very relevant terms to data science. So what do you know about them? What have you heard? What are your conceptions about them? Hello? So, Shyam, like from what I have understood, like whatever data any organization gets, be it in the food delivery app or any other industry, so if I'm correct, like we tend to extract that data and put it in a more like presentable or rather say organized format and pass it on to the data analyst or something like that, is my understanding. I don't know that Right. much. It's good. What the point which you have mentioned, it is very relevant part of data science, but it is specifically called data analytics. So in data Okay. analytics, what we do, we extract the data and then present it in a reason present it in a more understandable format to make judgments. But data Okay. science is a wider domain, compared to data analytics. It involves a lot more things which might not be a part of data analytics. So basically, data analytics is a subset of your data science. So anybody else would like to take a shot at the question? Can we speak in Hindi? हाँ, एब्सोल्युटली. ओके, सो मतलब मेरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग अभी तक डेटा साइंस की ये है कि हमारा जो कंप्यूटर है और इसमें जितनी भी सारी एक्सेल एंड माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड चीजें हैं ये और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, सबका एक सम अप है डेटा साइंस, ये मेरी अंडरस्टैंडिंग अभी तक की है. तो मतलब आप जो बोले ठीक है, बट उससे काफी ज्यादा है एक्चुअली डेटा साइंस. बस उससे ज्यादा ही है, बट जो मैंने मतलब अभी बेसिक समझा है, थोड़ा सा भी जो भी मैंने आर्टिकल्स वगैरह पढ़े हुए हैं उनके राइट बताने पे, मैं ये मतलब जो मैंने अपना अपना कंक्लूजन निकाला है राइट जैसे कि ये है कि हाँ, हम लोग को बेसिकली कंप्यूटर से रिलेटेड सारी जानकारी दी जाएगी और जो हम लोग को लगता था पहले से आता है, हम लोग को कुछ नहीं आता है. राइट सो जैसे आप जो बोले, टूल्स जो कंप्यूटर से रिलेटेड, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और जितने भी हम सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, करेक्ट, वो सब डेटा साइंस में यूज में आते हैं, बट दे आर नॉट डेटा साइंस. सो यू नो लाइक मे बी वी कैन राइट. सो बेसिकली डेटा साइंस, जैसा कि आप अभी द वे यू आर एक्सप्लेनिंग, सो इट इज एन इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड ऑफ करेंटली इफ यू लुक अराउंड अस, यूजुअली पीपल टेंड टू एसोशिएट डेटा साइंस विथ कंप्यूटर साइंस और मेजर रिलेटेड टू टेक्नोलॉजीज विच इन्वॉल्व कंप्यूटर. सो वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स विच कम इन टू पिक्चर इज एल्गोरिदम्स. होप यू वुड हैव मे बी यू माइट हैव हर्ड अबाउट एल्गोरिदम्स. हैव यू हर्ड द टर्म एल्गोरिदम्स? Yes. यस. Yes. वेरी नाइस. एवरीबडी आर कंफर्टेबल विथ एल्गोरिदम एंड एटलीस्ट नो सम बेसिक आइडिया ऑफ वॉट इट इज? No. नो. ओके. सो एल्गोरिदम इज बेसिकली, इट इज अ डिवाइस्ड मेथोडोलॉजी टू सॉल्व अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम. सो इट यू नो इट्स वेरी सिंपली पुट, इट्स यू हैव अ प्रॉब्लम, यू डेवलप अ सोल्यूशन, नाउ दैट सोल्यूशन इज योर एल्गोरिदम. अ सिंपल एग्जाम्पल, यू आर एट अ बस स्टैंड एंड यू वॉन्ट टू गो टू योर होम, देर विल बी अ पाथ विच यू विल टेक, राइट? नाउ विच पाथ यू टेक विल बी योर एल्गोरिदम. Am I making sense? Yes. Right. So this is a very generic example, but when we come to computer or problems related to data, the typical problems which we get in technical domain, algorithm is usually a method to solve that problem. I will give you a very simple example. You might be having some numbers, 1, 3, 5, 9. You will be having a list of numbers, and you are asked to sort it.
By sorting, we mean just sort it in ascending order. The smallest number should be first, the biggest should be last, and the remaining should be arranged as per their magnitude. So, you know, then how do you solve this? You are given a problem statement. How do you solve it? It's a technical problem statement. So the method which you will use to solve it are algorithms. Is it clear now? Arbaz, hello, Arbaz, is it clear now? Yes, sir. Okay, anybody else, like any other doubt? Maybe I can take some other example. Yes, please. Okay. So for another example, maybe like, you know, maybe let's take an example in technical domain only. So, you know, all of you, right? We all of us use social, some sort of social media. And assume that, you know, I think maybe like many of you are from pharmacy. So let's take an example from there. You know that a particular person, you know, maybe let's not take social media. And let's say that you are working at a particular pharmaceutical company, and you are getting these multiple customers who are taking some of your drugs. So now you see that, okay, you will be having a lot of people who are taking the same drugs. That would be a possibility. Arbaz, is that true? Like I you would be having such a data, right? Like people say, people taking similar drugs or medicines? Yes. Right. But what might happen is, you know, a person might be taking three medicines, another person might be taking three medicines. Two of them are similar, one is different. Could that be a possibility? Neeraj? Yes. Yes, that could be a possibility. So, you know, and you might be involved in sales team of your company. So in some way, you would want to increase the sale of your products. So there is a possibility that if there are two people who are taking two same drugs, one different, maybe the different drug is something which the other person might also need. Nayab? Hello? Yes. Yeah, that could be a possibility, right? Yes, sir. You know, in this is a pharmaceutical example. We might take it from a more real life. We go to these supermarkets. Now, assume that two people, they buy eggs, they buy milk, and they buy a lot of common products. And you have a lot of data about one person, that the person might have recently bought jam. So you know, it makes sense to recommend jam to the other person also, right? Yes. So, you know, this is one of the problem statements, which you will encounter, what are the right recommendations which you should be making? We have examples about it all around us, you know, Netflix, YouTube, the way they recommend you videos. So, you know, Facebook, if you see many a times, if some of your friend has bought something, you might start seeing its ads. How does that happen? It happens because, you know, you are a Facebook friend of that person. Thus, the computer knows that. And, its problem is to targetedly market the right products to you. So what it will do, it will see what your friends are doing, what your friends are buying, and it will start suggesting that to you. Sir, data science means जो भी हम लोग देखते हैं जैसे Google कुछ चीजें हम लोगों का store करता है, उन लोगों के nearby stores का दिखाता है और nearby चीज nearby जो भी stores हो गए हैं और जो भी हम लोग search करते हैं कुछ भी तो वो सब store होके data science के through ही आता है ना sir? Correct. So देखो जैसे आप बोल रहे वो सब store होके like वो सब जो store हो रहा है वो data है, right? अपने पास जितना भी इंफॉर्मेशन होता है वो डेटा होता है. अब डेटा साइंस उसी से रिकॉर्डिंग हमको एडवर्टाइजिंग दिखाता है. करेक्ट. सो जैसे वो रिकॉर्डिंग आपको दिखाता है, दिस इज एन एप्लीकेशन ऑफ डेटा साइंस. बट डेटा साइंस क्या है? वो रिकॉर्ड मतलब वो कैसे आपको सही मार्केटिंग कर रहा है, वो आपको कैसे सही प्रोडक्ट भेज रहा है. जो मेथड हुआ वो डेटा साइंस हुआ. और उसका जो एक एप्लीकेशन है वो ये है कि वो आपको सही मार्केटिंग करेगा. हो सकता है वो उस डेटा के साथ किसी और को बेच दे. और जस्ट इमेजिन कि गूगल ने आपका डेटा पेट्रोल पंप वालों को बेचा,
एंड यू नो लाइक पेट्रोल पंप वाला उसी समय कोई जस्ट इमेजिन सही टाइप का ऑफर लगाए कि मे बी 2 रुपीज ऑफ 3 रुपीज ऑफ ऑन पेट्रोल, तो एप्लीकेशन अपना बदल गया. यू नो अब आप प्रोडक्ट की मार्केटिंग से अब आप थोड़ा अलग टाइप का मार्केटिंग कर रहे हैं. यू नो एक बहुत ही यूजुअल एग्जांपल होता है, आपने टेस्ला कंपनी का सुना होगा नाम, कार बना रहा है इलॉन मस्क की. तो उसमें उसका क्या है, वो क्यों ऑटोमेटिक कार बना रहा है, ताकि ले दे के उसका भविष्य में प्लान ये है कि इतनी सारी जो शॉप्स होती हैं वो उन शॉप से पैसे लेगा कि मैं लोगों को ऐसे रास्ते पे, मतलब जहां भी उनको जाना हो मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हारी दुकान के सामने से निकले, ताकि यू नो तो वो तुम्हारी दुकान को देखें और इसी बहाने शायद कभी तुम्हारी दुकान में आए. समझ रहे, मतलब उनको जो हो सकता है, जैसे हम गूगल पे कुछ सर्च करते हैं, ठीक है, वो मार्केटिंग करता है अपने हर एक प्लेटफॉर्म पे, एफबी, इंस्टा और गूगल पे, ठीक है, और वैसे ही टेस्ला कार बना दी, ठीक है, तो मार्केटिंग के लिए वो जिस रूट्स पे भी जाएगी, ठीक है, उस रूट्स पे उनकी शॉप्स पड़ेगी. हाँ, मेरा मन होगा तो जो मैं सर्च किया होगा तो उस रूट्स के उस शॉप से बाय करूंगा और जाऊंगा. करेक्ट. तो यू नो सो बिल्कुल सही बोला आपने. तो इस तरह से क्या, लाइक उनका कुछ कमीशन होगा और इस तरह से, राइट, लाइक डेटा, एक डेटा उनने कलेक्ट किया आपके बारे में कि अच्छा, यू नो लाइक मे बी उनको पता है कि आपको कपड़े खरीदना बहुत पसंद है, तो वो खास आपको कपड़े वाली शॉप्स का बताएंगे. तो उनके पास था डेटा, बट उन्होंने उस डेटा को कैसे यूज किया, यू नो, मार्केटिंग करने के लिए, आपको टारगेटेड रिकमेंडेशन देने के लिए, ये है डेटा साइंस. ये मतलब ये एक एस्पेक्ट ऑफ डेटा साइंस है. अपन जैसे आज के लेक्चर में अपन और चीजों के बारे में पढ़ेंगे जहां डेटा साइंस अप्लाई होता है. बट इफ यू सी इन टूडेज टाइम, देर इज हार्डली एनी फील्ड, अब ऐसी कोई शायद ही फील्ड होगी जहां पे डेटा साइंस है ही नहीं. आजकल लगभग हर जगह यूज हो रहा है. हाँ. है ना? Yes. तो बेसिकली अपना डेटा साइंस का डेफिनेशन क्या हुआ, वी हैव लॉट ऑफ डेटा एंड यू नीड टू एक्सट्रैक्ट राइट नॉलेज फ्रॉम इट. यू नीड टू, यू नो, यूज दैट डेटा टू सॉल्व अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम. सो द मेथड व्हिच यू विल यूज टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम इज डेटा साइंस. इज दिस क्लियर नाउ कि डेटा साइंस है क्या? अपन जब एग्जाम्पल्स और लेंगे तो आई थिंक बेहतर समझेंगे, बट मोटा माटी डेफिनेशन क्लियर है थोड़ा? Yes, sir. गुड. तो राइट, लाइक जैसे कि यू नो दे से इट्स एवरीवेयर. आजकल आप कोई भी न्यूज आर्टिकल उठाइए, एनी न्यूज प्लेटफॉर्म यू गो, अपार्ट फ्रॉम दैट आप आजकल यू नो जितने भी करियर रिकमेंडेशंस देते हैं ये उस टाइप के, आजकल इफ यू यू विल फाइंड इट एवरीवेयर. एवरीवन सेज यू नो that it is the future, it will be very, very important. So that's why, you know, in the starting of the class, I mentioned that, you know, irrespective of whichever field you go into, irrespective of whatever you will be studying, basic knowledge of data science is very, very necessary for your future. Because it's so much around you that if you'll not know about it, you know, someday it will be an issue. So this is just like, you know, you might have come across many such articles ki, you know, data science se related. Maybe I'll ask you this question also. What all positions, job positions, do you think are related to data science, or knowledge of data science will help you with those job positions? Hello? Yes, sir. By the way, hope the English which I'm speaking, like, is that okay? Or maybe aap chahte ki main, like, agar aap bolenge to I can talk more in Hindi also. Sir, Hindi mein bolenge to samjha better rahega. Aur English mein mujhe No. Main bilkul samajh sakta hun. But I hope, like, everybody is comfortable with Hindi here? Yes. Yeah, very nice. तो यू नो आज के समय में जैसे डेटा साइंस एक यू नो आप यहाँ पढ़ने आए हैं, बट जैसे जिसको डेटा साइंस का नॉलेज है, आपको क्या लगता है उसको कौन से पोजीशन पे आजकल जॉब्स मिल रही हैं? मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे डेटा एनालिस्ट एक जॉब पोजीशन होती है, ML इंजीनियर एक जॉब पोजीशन होती है. तो इस टाइप की कुछ पोजीशंस के नाम अगर आपको पता हो कि यू नो डेटा डाटा एनालिस्ट ही पता थी. अच्छा. और ये आपने दूसरा क्या है? ML इंजीनियर, मशीन लर्निंग इंजीनियर. हाँ, मशीन लर्निंग इंजीनियर पता था. मशीन लर्निंग इंजीनियर और एक और है
डेटा इंजीनियर एआई का एआई का कुछ था. बहुत सही. एआई में आजकल एआई नाम से काफी सारा सारे लेकिन पता का लाइक किसी का भी एक एग्जैक्ट मीनिंग या एग्जैक्ट जॉब रोल जो होता है वो नहीं पता है. ओके नाइस. बिकॉज लाइक ये स्लाइड का एक्चुअली मोटो ही ये था कि यू नो आप इस टाइप के पोजीशन का कभी मत सोचेगा कि वो डेटा एनालिस्ट है तो वो ये करता होगा. लाइक मैं एक्चुअली जब इस कोर्स के लिए रिसर्च कर रहा था कि क्या क्या पढ़ाना चाहिए मुझे, तो मैंने देखा कि यू नो लोग ऐसा बताते हैं कि अगर आप डेटा एनालिस्ट हैं तो आपको ये प्रोग्रामिंग आनी चाहिए, ML इंजीनियर है तो कुछ और आना चाहिए. ऐसा कुछ नहीं है. आज के समय में अगर आप जॉब मार्केट में जाएंगे तो आपको लगभग सब चीज़ों का बेसिक नॉलेज होना चाहिए, पर ऐसा कुछ कि ये डेटा एनालिस्ट को आना चाहिए और ये ML इंजीनियर को आना चाहिए, ऐसा कोई भेद अब नहीं रहा. तो मेजर मेरा पर्पस यही था कि यू नो ऐसा मत सोचेगा कि लाइक मैं डेटा एनालिस्ट रोल के लिए प्रिपरेशन करूंगा या मैं ML इंजीनियर रोल के लिए प्रिपरेशन करूंगा तो मुझे ये सीखना है मुझे वो नहीं सीखना है. आज के टाइम में आपको सब कुछ का थोड़ा थोड़ा नॉलेज होना चाहिए. सब कुछ का पता होना चाहिए लेकिन जिस भी हम लाइन में जा रहे हैं उसका मुझे पूरी चीजें से क्लियर नहीं होगा तो फिर मैं उस लाइन में फिर थोड़ा काफी पीछे रह सकता हूँ. नहीं तो मुझे ऐसा लगता है. नहीं नहीं आप बिल्कुल सही बोले. तो देखिए मैं थोड़ा सबका थोड़ा थोड़ा आना चाहिए का मेरा मतलब था, मतलब बेसिक्स और यू नो जितना जरूरी हो वो सब चीजों का आना चाहिए था. और जैसे आपने बोला कि कोई आप पर्टिकुलर लाइन में जाना चाहते हैं तो मेरा यही कहने का मतलब था कि आजकल अगर आप कोई भी लाइन चुनो आपको बेसिक्स सबके पता होने चाहिए और जो आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए वो कई बार क्या होता है ना प्रशांत, कोई भी हमको नहीं सिखा सकता. वो हम जब जॉब पे जाते हैं तभी हमको पता चलता है. जैसे मैं आपको अपना उदाहरण दूं तो जैसे मैं सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में हूँ तो मुझे तो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के बारे में जॉब से पहले ज्यादा कुछ पता ही नहीं था, पर एक बार जब मैं काम पे गया उसके बाद ही मुझे समझ में आया कि अच्छा ये चीजें अप्लाई होती है सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में तो मुझे इस पे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा. तो उस जो एक्स्ट्रा चीज लगेगी ये तो कोई पहले से मतलब प्रिपरेशन नहीं कर सकता, वो तो आपको जॉब पे मतलब सीखना पड़ेगा. बट जो जॉब के हाँ सर वो तो जॉब में हाँ सर वो तो जॉब में जो है कई बार बहुत सारी नई चीजें सीखने को मिलता है, जैसे कि बहुत सारे लोग केवल पढ़ते ही हैं और देखते ही आ रहे हैं. ठीक है जॉब में जाके कुछ चीजें अलग हटके हो जाती है उनसे लेके राइट. बट जो जॉब के लिए जो चीजें चाहिए वो तो हम आपको पूरा पढ़ाएंगे और अच्छे डिटेल्स में पढ़ाएंगे, जितना आपको यू नो इंटरव्यू में पूछा जा सकता है या जितना आपको लाइफ में काम आएगा मेजर. ओके सर थैंक यू सर. Right. Ved, do you have any question? Sir, actually, मैं late हो गया इसलिए sorry sir मुझे no problem, no problem. तो आप समझे मतलब हमने अभी जैसे ज़्यादा कुछ cover नहीं किया है, एक data science की definition ही बस देखी थी, तो आपको वो समझ में आया थे आप तब? नहीं सर, actually में क्या है वॉइस नहीं आ रही थी मेरे पास. अच्छा अच्छा कोई बात नहीं. मैंने दोबारा disconnect करके मैंने connect किया है. Right. No, no problem. कोई बात नहीं. तो मे बी लाइक चलो अपन क्लास से देखते हैं कौन इसे समझाना चाहेगा. कोई खुद से ही आगे आएगा डेटा साइंस को एक बार समझाने के लिए कि क्या होता है. कोई वॉलंटियर सर? आई रिक्वेस्ट आप एक बार फिर से समझाएं. नो प्रॉब्लम. तो देखो डेटा साइंस क्या होता है, अपने पास इतना सारा डेटा अवेलेबल है राइट. इतनी सारी कंपनीज है, इतना सारा डेटा रोज कलेक्ट हो रहा है. यू एग्री विद दैट राइट? राइट, रोज गूगल के पास कितना डेटा आ रहा है, यूट्यूब पे आप देख रहे हो, फेसबुक पे आप हो, ये सब डेटा कलेक्ट हो रहा है, सब कहीं स्टोर हो रहा है. तो इस डेटा को यूज करके कुछ वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन को जनरेट करना, कुछ एनालिसिस करना, कुछ इनसाइट्स जनरेट करना, वही डेटा साइंस है. ये समझ में आया जी? और सर मुझे एक चीज थोड़ा सा ये पूछनी थी कि जैसे ये चीज मुझे पता है कि जो जब भी डाटा होता है वो डाटा कलेक्ट होता है, लेकिन हमको इस डाटा पे करना क्या होता है? वही मतलब देखिए जैसे करना क्या होता है, हो सकता है आपको यू नो मैं जैसे एग्जांपल लूंगा आगे, बट हो सकता है आपको कुछ प्रेडिक्ट करना हो कि भाई इस साल सेल कैसी होगी कोई प्रोडक्ट की,
या फिर कोई और एग्जांपल ले लो, तो इस बार पिछले 10 सालों का बारिश का डेटा, इस साल बताओ कैसी बारिश होनी है, तो एक प्रिडिक्शन करना है, या यू नो वही अपना प्रॉब्लम स्टेटमेंट होता है कि आप उस डेटा को लेके करने क्या वाले हो, या तो आप उसके अच्छे चार्ट्स बना के किसी को प्रेजेंट करो, या आप उसी डेटा पे कुछ एक्स्ट्रा की कुछ प्रिडिक्शन कर रहे हैं, या उस डेटा का यूज करके कुछ मार्केटिंग कर रहे हैं, वही एप्लीकेशन बेसिकली यू नो डेटा साइंस के थ्रू आप करेंगे. Is that clear? Yes, sir. तो डेटा साइंस तो एक चीज हो गई. अब दूसरी एक बहुत ही कॉमन टर्मिनोलॉजी होती है मशीन लर्निंग. सो डेफिनेशन आपके सामने है, यू नो आप क्या समझते हैं मशीन लर्निंग से? सर मशीन लर्निंग का प्रॉब्लम मुझे कुछ पता नहीं है. अच्छा, बट दो टर्म राइट, लाइक मशीन आपने सुना होगा, लर्निंग का मतलब आपको पता होगा, तो आपको क्या लगता है उसका क्या मतलब बनेगा बैठेगा? एक्चुअली सर मशीन तो हमारी जो कोई भी मशीन होगी उसके लर्निंग उसके बारे में सीक्रेट रहने देते हैं पढ़ना. हां सीक्रेट रहने दीजिए. क्यों? थोड़ा सा एलर्जी है. हां एलर्जी आप आगे बढ़ उतर जाते हैं भैया, रोक दीजिए. हेलो. हाँ जी सर. हाँ तो हाँ आप मशीन लर्निंग समझा रहे थे. तो आप कोई भी मशीन है मेरे हिसाब से, मतलब जो मुझे पता है कि मशीन लर्निंग का सही हो गया ना, क्योंकि कोई भी मशीन या हमने बनाया, हमको उसी डीपली हमको उसके बारे में जानना, दैट मींस ये सर मुझे तो उसके अच्छा. बारे में कुछ उसको पढ़े हैं, उसको उसके बारे में पूरी जानकारी रखना. ये थोड़ा अलग, मतलब ये थोड़ा गलत हुआ मेरे ख्याल से किसी भी. हेलो. हाँ जी सर. किसी भी मशीन के कंपोनेंट्स को अपडेट करने के लिए या अपग्रेड करने के लिए उसको थोड़ा सा लर्न करना पड़ता है, फिर उसमें कुछ भी अपडेट या अपग्रेड पॉसिबल होते हैं. तो जब आप बोलते हो लर्न करना पड़ता है, तो लाइक आप पहले मतलब आप लर्न करोगे, समझोगे उस कंपोनेंट के बारे में और फिर अपग्रेड करोगे. यस सर. राइट. Yes, नहीं sir. ये थोड़ा गलत हुआ. कोई और यू नो बोलना चाहेगा? मे बी मैं रैंडमली अगर नाम लूँ तो. अच्छा कोई बोल रहा है. ओके शशिकांत आप बोलना चाहेंगे? सॉरी शिवम, मुझे उतना आइडिया नहीं है मशीन लर्निंग के बारे में. नो प्रॉब्लम. दिव्या sir, same sir, I have no idea. No, I simply have heard the term this machine learning. Okay. And AI and rest of the technical yeah. terms. Right. No problem. Uday? Same. I have just heard the different terms. I am not. No issues. Too no much. Issues. तो जैसे आप अभी समझा रहे थे राइट, लाइक जितने भी आंसर्स मैंने सुने कि हमें मशीन के बारे में पढ़ के उसको अपग्रेड करना पड़ेगा. मशीन लर्निंग इसका बिल्कुल उल्टा है. मशीन लर्निंग का ये मतलब है कि आप मशीन को सिखा दो और आपको कुछ ना करना पड़े. राइट. मशीन को आप सिखाओ कोई चीज करना, दैट इज मशीन. हमें कमांड दे करके हमें उसको बताना है. राइट. और ये कमांड वाला राइट, दिस इज ऑल्सो कि जब आप कमांड देते हो राइट, तो आपका सोल्यूशन हम एक डिटर्मिनिस्टिक सोल्यूशन कहते हैं, कि आपने एक प्रॉपर कमांड दिया कि देखो उठो, तो मशीन उठ गया. ये भी मशीन लर्निंग नहीं है, बिकॉज आपने उसको बोला कि उठो. मशीन लर्निंग क्या है कि मशीन खुद देखे सुबह हो गई और वो उठ जाए. दिस इज मशीन लर्निंग. कि मशीन को आप ह्यूमन लेवल जो इंटेलिजेंस होता है, या ह्यूमन लेवल, हम पूरा ह्यूमन लेवल तो नहीं सिखा सकते, पर कोई पर्टिकुलर टास्क में, जैसे यू नो गेम खेलना हो गया, तो ऐसा नहीं कि आप मशीन को बोलो राइट जाओ तो वो राइट जाए, लेफ्ट जाओ तो लेफ्ट जाओ. आप गेम पे उसको बिठा दो, वो खेल के दिखाए आपको. दिस इज मशीन लर्निंग. आप मशीन को एक ऐसे टास्क जो एक नॉर्मली ह्यूमन बीइंग करता है, बिना उसको यू नो प्रॉपरली गाइड किए कि देखो भाई ऐसे करो वैसे करो, कुछ नहीं आप पर फिर भी उसको सिखा दो कि काम करना कैसे है, और फिर आपको यू नो बोलना ना पड़े, वो खुद से कर दे. दिस इज मशीन. सर कोई कुछ ऐसा हो सकता है, जैसे ऐसे कुछ गेम्स होते हैं जो ऑनलाइन होते हैं कि वो कंप्यूटर ऑटोमेटिक चल रहा होता है, और हम अपनी तरफ से आउटपुट अपना दे रहे होते हैं और कंप्यूटर अपना दे रहा होता है. राइट. तो कुछ उसी टाइप में ना सर, वो भी मशीन लर्निंग हुआ. जो जो सिस्टम वर्क कर रहा है वो मशीन लर्निंग के अकॉर्डिंग. बिल्कुल. तो जैसे आज के टाइम में राइट, लाइक मुझे पूरा विश्वास है आप सबने चैट जीपीटी सुना होगा. चैट जीपीटी हो गया
वेरी नाइस. तो मतलब आजकल वो मुझे लगता है बड़ा पॉपुलर एग्जांपल हो गया है. तो चैट जीपीटी में राइट, आप उससे कुछ भी पूछो वो, मैं नहीं बोलता हमेशा सही आंसर देगा, बट तो सही तो नहीं होते हैं. लाइक जो करंट होते हैं वो करंट स्टैटिस्टिक्स तो आंसर सही नहीं आते हैं. नहीं, अगर आप इससे 2-3 साल का डेटा देखें तो मेजरली गलत रहता है. नहीं नहीं, बिल्कुल आप सही बोल रहे हो, सही तो नहीं होगा, बट फिर भी उसका आंसर कहीं ना कहीं रीजनेबल लगता है. मतलब लैंग्वेज के हिसाब से अगर आप उसको मतलब यू नो कोई जनरल क्वेश्चन पूछो कि सिंपल सा कि बताओ खीर कैसे बनाते हैं, जस्ट इमेजिन, तो वो इसका आंसर कम से कम वो दूध कहीं बोलेगा, कहीं चावल बोलेगा, तो मतलब रीजनेबल मात्रा में तो सही है राइट. थोड़ा बहुत तो कम से कम सही है ना. मतलब एकदम फालतू चीजें नहीं बोलता. जैसे नहीं, अगर काफी, जैसे आप जैसे कोई अगर रेफरेंस भी लिखवाना है या कोई कवर लेटर लिखवाना है तो वो भी अच्छे से लिख देता है, लाइक मैंने देखा है राइट. तो मतलब देखो, अगर आप कोई मशीन ऐसी, मतलब कोई भी इंसान हो जिसको जैसे अपनी इंग्लिश नहीं आती तो, और उसने कुछ नहीं सीखा है, तो आप उसको क्या ABCD उसके सामने रख दोगे तो कुछ ही बोलेगा. बी, फिर उसके बाद ए लगा दिया, फिर एम लगा दिया, यू नो, उसको कुछ नहीं सिखाया तो कुछ भी नहीं आता. बट अगर हम किसी को सिखाएं तो वो कहीं ना कहीं शब्दों को सही तरह से रखना, सेंटेंस प्रॉपर बनाना, ये सब चीजें सीख जाता है. तो चैट जीपीटी में कम से कम ये कहेंगे कि उसने कम से कम ये तो सीखा, तो उसने कुछ तो सीखा है राइट. यस राइट. तो यही हुई मशीन लर्निंग. अब बताओ, जैसे आपने उससे कुछ पूछा, आपने उससे बोला कि मेरा ये इन्फॉर्मेशन, मेरा कवर लेटर लिख के दो. जरूरी तो नहीं कि वाकई में, ऐसा नहीं कि कोई इंसान वहां बैठा था, वो आपका कवर लेटर लिख के उसको मशीन को बता रहा है कि पहले यू नो ऐसे लिखो, फिर उनके बारे में, उनकी जॉब के बारे में इतना लिखो, उनके यू नो स्किल्स के बारे में इतना लिखो. ऐसा तो नहीं है, कोई इंसान तो नहीं बैठा था उधर. फिर भी मशीन ने खुद से समझ के कि अच्छा वो मुझसे कवर लेटर लिखवाना चाह रहे हैं, तो मेरे को ये डालना चाहिए, मेरे को ये नहीं डालना चाहिए, मेरे को इधर पहले इसको लिखना चाहिए फिर बाद में उसको लिखना चाहिए. मशीन खुद से कुछ समझी राइट. यही हुई मशीन लर्निंग, कि आपने मशीन को सिखा. आप ऐसा नहीं कि आप पूरा समय उसके साथ बैठे रहेंगे, कोई इंसान बैठा रहेगा उसको बताने ऐसा कर वैसा मत कर, नहीं, मशीन खुद से सीख जाए कि करना कैसा है, क्या करना है. दैट इज मशीन लर्निंग. आप मशीन को सिखा दो. इज इट क्लियर नाउ? यस सर. आई थिंक एग्जांपल से यू नो हर चीज मुझे लगता है बेहतर हम समझते हैं. यस सर. तो ये देखिए, ये आज के समय में लाइक जितनी एप्लीकेशन मुझे मिल पाई, आजकल मैं जैसे कहा शुरू में, सर ये सबको म्यूट करने के लिए और वीडियो ऑफ करने के लिए बोल दीजिए प्लीज. जी श्योर, मैं वही देख रहा था कौन है. वेद, प्लीज लाइक जब भी आपको क्वेश्चन नहीं हो तो म्यूट कीजिए और वीडियो में भी ऑफ ही रखिए, यू नो ताकि डेटा लाइक बाकी लोगों का भी थोड़ा बचेगा, अदरवाइज कंज्यूम ज्यादा होता है डेटा. तो वेद आप म्यूट करेंगे? Yes, जी श्योर. या सो जब भी क्वेश्चन हो तो बिल्कुल अनम्यूट कीजिए, बट अदरवाइज म्यूट रख के हम वीडियो ऑफ रखते हैं ताकि यू नो सभी के लिए अच्छा रहे. तो ये यू नो मुझे ये एप्लीकेशंस मिली कि मशीन लर्निंग आजकल कहाँ कहाँ अप्लाई हो रही है. तो इनमें से कितनी है जिनके बारे में आप जानते हैं, आपने सुन रखा है कि यहाँ पे, हाँ मुझे पता है मशीन लर्निंग कैसे अप्लाई हो रही है. सर मुझे लगता है जहाँ पे भी AI टूल यूज हो रहे हैं वहाँ पे जो है मशीन लर्निंग यूज होता है. बहुत अच्छे. बट लाइक एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन में आपने जैसे बोला AI टूल यूज होते हैं, तो AI टूल कर क्या रहा है वहाँ पे? यस सर एग्जैक्टली, लाइक देख इन सारी चीजों में तो यूज होती है, बट कैसे होती है जो आपको क्वेश्चन है ये नहीं पता है. लाइक फंक्शनिंग क्या है, प्रोग्रामिंग क्या है, ये नहीं पता है. ओके. जैसे यू नो फार्मेसी वाले अपने यहाँ बहुत है, तो आपने कुछ मेडिकल डोमेन में आपने कुछ देखा हो? अरबाज नहीं सर, मेडिकल डोमेन में फिलहाल तो मतलब जहां तक हम लोग का वर्क है तो वहां पे तो नहीं देखा है. ओके. शशकांत, आपने टेक सपोर्ट में कुछ यूज देखा है? शशिकांत ओके. उदय आई, मुझे लगता है कि मुझे, मैंने देखा है तो सिर्फ ये प्रोडक्ट रिकमेंडेशन में देखा था, बिकॉज़ व्हेनेवर आई सर्चिंग फॉर सम डेटा और समथिंग लाइक दैट मशीन इज गोइंग टू गिव मी सम
same type of data to me and in various ways. It's like that correct. Way. Correct. Okay. So, matlab, okay, aapne recommendation ke form mein isko dekha. Suppose it's like just I am searching for a car or something, some electronic gadgets in either in a marketplace or in a OLX. Then whenever I am just going to open my social media accounts, they are going to give me that kind of promotions. They are going to give me that kind of advertisement to me. So this is a thing that machine learning gives me. This kind of thing. I can give you this kind of example. So ये जो example बिल्कुल सही. ये product recommendation जो वो करता है. बिल्कुल ये एक बहुत अच्छा example है. उसके अलावा ऐसे नहीं देखिए जैसे product recommendation अपने पास एक यहाँ लिखा हुआ है. उसके अलावा आपने नहीं सुना? No problem. That's perfectly fine. So unless we search for something in particular. तो मतलब तभी देखने को मिलता है जैसे अभी हमारे अर्लियर एग्जांपल्स यूज हुए कि अगर आपने कोई भी एक कार के बारे में सर्च कर लिया है तो जितने भी हमारे पोर्टल्स हैं या जितने भी हमारे सर्च इंजन्स हैं सब पर वही आने लगेगा मतलब इतना आने लगेगा कि दैट वी जस्ट गेट सो मैनिपुलेट एंड सो यू नो फ्रस्ट्रेट समटाइम या वेरी वेरी एक correct. बार सर्च कर लिया गलती correct. कर दी ऐसा लग रहा है बहुत सही बात है यूट्यूब में भी यूजुअली होता है आप एक बार कोई शो देखिए तो उसके बाद बार बार उसी के वीडियोस डालता रहता है सर हर जगह कोई भी आप एक जगह छूटती नहीं है अगर एक बार गूगल पे आप कुछ सर्च कर लो तो वो यूट्यूब इंस्टा फेसबुक कहीं भी हो आप हर जगह उसी के आएंगे और पूरे टाइम आएंगे करेक्ट बहुत बहुत सही बोले आप श्योर तो देखो ये की एक अच्छी एक्सरसाइज है मैं चाहूंगा कि आप सब यू नो अगर आपके पास भी पेन कॉपी हो तो एक बार इन सभी एप्लीकेशंस को जरूर लिखो और अपने फ्री टाइम में कभी पढ़ना कि यू नो ML वाकई में मशीन लर्निंग अप्लाई कैसे हो रही है यहाँ पे मैं सबके बारे में आपको थोड़ा थोड़ा बताऊंगा बट यू नो मे बी इससे आपका इंटरेस्ट जागेगा कि लिटर लोग वहाँ पे अप्लाई कैसे कर रहे हैं शायद आपको कोई चीज बहुत पसंद आए अपन उसके बारे में क्लास में ज्यादा डिस्कस करेंगे तो इफ सॉरी मेरा सिस्टम हैंग हो गया था सो यू आर कॉलिंग आउट माय नेम हाँ शशिकांत मैंने ऐसे ही पूछा कि आप जैसे टेक सपोर्ट में हैं आप तो मशीन लर्निंग यूज होता है क्या थोड़ा कहीं आपने कोई एप्लीकेशन सुना हो उसका But I have not deep dived too much into because it's been just like 1 year. But stock market का मैंने थोड़ा आइडिया लिया था. So I think so मतलब जैसे stock prices predict करना शायद से वो एक होता है. बिल्कुल सही. And the decision of quality investment and everything उसमें थोड़ा help होएगा. Very good. बहुत बहुत अच्छे. वो भी एक बहुत अच्छा application है. वो उतना आइडिया है मुझे. No problem. तो यू नो लाइक आई रिक्वेस्ट कि सभी मतलब है ना आप चाहे तो सारे लिखिए या कोई एक टॉपिक जो आपको पसंद आ रहा है यू नो जिस में आपको इंटरेस्ट आपको ऐसा लग रहा है कि वाकई में इसमें अप्लाई होती कैसे मशीन लर्निंग तो अगर आप जस्ट आप अगर आप चाहो तो एक बार नोट करो और उसके बारे में थोड़ा और पढ़ना मे बी कल क्लास में मैं फिर से पूछूंगा कि यू नो आपने क्या पढ़ा आपको कुछ ऐसा लगा क्या जो बहुत इंटरेस्टिंग है मे बी मैं अगर मेरे को थोड़ा उसके बारे में ज्यादा आता हो तो मैं उसके बारे में और बातचीत कर सकता हूँ कि एक्चुअली उसमें मशीन लर्निंग यूज हो कैसे रही है बट सबका थोड़ा थोड़ा ब्रीफ देने के लिए देखो एक है मेडिकल डायग्नोसिस मेडिकल डायग्नोसिस में जो यूजुअल मशीन लर्निंग का यू नो प्रॉब्लम आता है वो है कि आजकल अपन देख रहे हैं कि इंडिया में अगर अपन देखो तो डॉक्टर्स कम है जितने लोग हैं उसके मुकाबले डॉक्टर्स काफी कम है ये बात सच है Yes, sir. Yes, sir. Yes. तो हमारे पास डॉक्टर्स की संख्या थोड़ी कम है तो क्या ऐसा हो सकता है यू नो कि मैं पर्सन का मैं कुछ चीजें नोट करूं कि अच्छा उसको बुखार इतना हो रहा है उसको यू नो दो दिन से उल्टी है सर दर्द है तबीयत ठीक नहीं है चलने में दिक्कत है शरीर में दर्द है इस तरह की चीजें मैं लिखूं और मुझे मशीन बताए कौन सी दवाई देनी है आप समझे Yes. Yeah. Yes, sir. तो ये एक तरह से हुआ कि मेडिसिन में अपन से ऐसे अप्लाई करते हैं कि बता दो भाई मशीन बताए आपको कि कौन सी दवाई देनी है या मशीन ये बताए कि आखिर बीमारी कौन सी हो सकती है तो जैसे आपने ये सिम्टम डाले तो हो सकता है वो आपको आंसर में पैरासिटामोल बोले बताए कि फीवर है तो हो सकता है यू नो फ्लू हो गया हो या वायरल फीवर है इस टाइप की चीजें तो स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग जैसे शशिकांत ने बहुत अच्छा बताया कि एक तो होता है कि आप पुराना देखो कि यू नो आप कोई कंपनी उठा ली आपने TCS उठा लिया और आपने उसका यू नो 10 सालों का डेटा डाल दिया मशीन में और अब आप उससे पूछो कि बताओ अगले 2-3 दिन में कैसा स्टॉक मार्केट जाएगा TCS का शेयर कैसा रहेगा मैं मतलब मोस्ट प्रोबेबली वो उतना सही नहीं होगा बट आप
पूछने की कोशिश कर रहे हो, आप उम्मीद कर रहे हो कि मशीन ने 10 साल में कुछ सीखा हो, 10 साल के डेटा से कुछ सीखा होगा और अभी 2-3 दिन का कुछ बताएगा, दैट इज मशीन लर्निंग. आप मशीन लर्निंग को अप्लाई कर रहे हो. वैसे ऑनलाइन फ्रॉड डिटेक्शन हम सबसे बेस्ट एग्जांपल है. आप सब ईमेल यूज कर मतलब ईमेल यूज करते हैं कभी किया, मतलब जीमेल यूज करते होंगे होपफुली. यस राइट. तो जीमेल में अपने पास एक स्पैम का ऑप्शन आता है राइट, लाइक कई बार वो खुद से ईमेल स्पैम में डाल देता है. यस राइट. ये नोटिस किया है? यस सर. ज्यादातर जो प्रमोशनल मेल्स वगैरह होते हैं ऑटोमेटिकली स्पैम कर देते हैं. राइट. तो ये भी मशीन लर्निंग से हुआ कि उसने मेल को देखा, वो समझ गया कि ये तो यूज में नहीं आना है, फालतू है, तो उसको स्पैम में डाल दो. तो लाइक अगेन अनदर क्वेश्चन, हमेशा सही होता है वो स्पैम में, मतलब सारी जो स्पैम में जाते हैं वो मेल क्या कभी हमारे काम के नहीं होते? नॉट नेसेसरली सर. वेरी गुड. नॉट नेसेसरली. वेरी नाइस. कुछ समय पे हमारे काम पे होती हैं कुछ मेल्स. बिल्कुल बिल्कुल सही. तो ये बताता है लाइक कि मशीन मशीन इंसान से इतनी बुद्धिमान तो नहीं हो सकती, बट फिर भी वो थोड़ा बहुत सीख जाती है कि हाँ यू नो 80% टाइम शायद वो सही होगी कि ये स्पैम है. आपको कोई बहुत ज्यादा एडवर्टाइजमेंट आ रहा है तो स्पैम में डालेगा, और 20% गलत भी होगा. तो वर्चुअल पर्सनल असिस्टेंट, आपने सीरी का नाम सुना है, एलेक्सा का? यस यस सर. राइट. तो ये भी एमएल हुआ ना, कि सीरी में लाइक सीरी कोई इंसान तो नहीं है, कोई इंसान उसके अंदर नहीं बैठा है जो आपसे यू नो आप उसे हाय सीरी बोलो तो वो रिप्लाई में हेलो बोले, पर फिर भी मशीनें सीख गई कि हाय का रिप्लाई हेलो होता है. राइट सर. राइट. तो ये भी एमएल का एप्लीकेशन हुआ. वैसे सेल्फ ड्राइविंग कार, अपन ने टेस्ला का एग्जांपल लिया था, यू नो ये एमएल का बहुत अच्छा एग्जांपल है कि कोई ड्राइवर नहीं कुछ नहीं, कार खुद से ही चलना सीख जाए कि रोड पे जाना कैसे है, कई एक पास एक जगह से दूसरी जगह जाते कैसे हैं, यू नो सिग्नल पे रुकना पड़ेगा, लेफ्ट कैसे लेना है, राइट कैसे लेना है, ये सब जब कार खुद से सीख जाए. कार भी तो एक मशीन ही हुई. जब हम कार को सिखा दे कि ड्राइव कैसे करना है, दैट इज मशीन लर्निंग. So traffic prediction, traffic prediction like again कि ये चलो like traffic prediction का example, आपने usually आप आज के time में कहीं आपको जाना तो first चीज आप क्या use करते हो? Google Maps. Google Maps. Excellent. Google Map. तो Google Map में आपने देखा है कभी वो आपको बताता है कि इस इलाके में बहुत traffic रहेगा, और यू नो कई बार वो लंबा रास्ता बता देता है बिकॉज वहां पे ट्रैफिक कम रहेगा और छोटे रास्ते में ट्रैफिक ज्यादा रहना है. यस यस. ये तो हमेशा ही होता है. हम लोग जब भी मैप को स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले वो बता देता है कि उधर रोडें कैसी हैं या फिर ट्रैफिक हो सकता है, तो इसलिए वो थोड़ा सा लंबा रूट देता है, सजेस्ट करता है ताकि हम उससे स्मूथली जा सकें. करेक्ट. वेरी नाइस. तो ये भी तो हुआ, उसने ट्रैफिक को प्रिडिक्ट किया कि उधर ट्रैफिक कैसा होगा. जरूरी नहीं होता वो पूरा ट्रैफिक प्रिडिक्ट ही करे, मतलब उसके जो सैटेलाइट्स वगैरह होते हैं उससे वो एक्चुअली चेक भी करता है ट्रैफिक कितना है, बट इसमें थोड़ा बहुत प्रिडिक्शन भी होता है कि यू नो लाइक वो प्रिडिक्शन कैसे करेगा कि अभी 10 गाड़ियां इस सिग्नल से निकली तो अगले सिग्नल पे भी 10 गाड़ियां पहुंचने की संभावना है ना? यस राइट. तो वो अगले सिग्नल पे भी मे बी आपको उसको पता है कि आप वहां लेट पहुंचोगे, तब तक 10 गाड़ियां होंगी, ट्रैफिक ज्यादा होगा, तो आपको कोई और रास्ता सुझा दे. तो ये भी हुआ कि मशीन लर्निंग अप्लाई हुआ. स्पीच रिकॉग्निशन, आजकल आपने मुझे अगर आप सोशल मीडिया पे हो तो आजकल आप बहुत सारे ऐसे फेक वीडियोस देखोगे. डोनाल्ड ट्रंप का आता है, वो कुछ बोल रहा है जो उसने कभी बोला ही नहीं, फिर भी ऐसा लगता है उसका मुंह हिल रहा है और वही बात वो बोल रहा है. यस yes. देखा है? yes. Yes, sir. और भी आई थिंक करेक्ट. तो वो भी AI का ही, AI मशीन लर्निंग का ही एग्जाम्पल है. और दूसरा जो एक बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है वो इमेज रिकॉग्निशन. तो आपने देखा होगा यू नो कई होटल्स होती है जिनके गेट अपने आप खुल जाते हैं, देखा है? यस यस सर, सेंसर्स की वजह से. राइट, सेंसर्स की वजह से. बट कई बार क्या होता है उसमें इमेज रिकॉग्निशन के भी वो होते हैं कि वहां पे कैमरा भी लगा होता है जो एक ह्यूमन फेस डिटेक्ट कर लेता है. यस सर. तो जनरली लोग अब यूज भी करते हैं अपने घरों में भी इस टाइप की जो सिक्योरिटी सर्विसेज रहती है. करेक्ट. वेरी नाइस. और जैसे उसका एक और एग्जांपल, ऐसे अपन आजकल फोटो लेते हैं तो फिल्टर वो आपके चेहरे के आसपास यू नो बराबर लाइक स्क्वायर बना देगा, आप कोई स्पेशल फिल्टर लगाओ तो वो पूरे इमेज पे नहीं लगता, सिर्फ चेहरे पे लगता है, देखा है? यस सर. लाइक अ स्नैपचैट. हाँ, लाइक अ स्नैपचैट. आजकल तो मतलब मैं लाइक नॉर्मल अपने फोन के मैं कैमरा पे भी देखता हूँ तो यू नो वो प्रॉपरली मतलब
फेस डिटेक्ट कर लेता है. अपन कुछ स्कैन करो तो आप देखोगे, जैसे कभी आप कैम स्कैनर यूज करो या अडोब के स्कैनर यूज करो, तो आपने बड़ा इमेज काटा, वो अपने आप पेपर जहां जाए वो उसको ठीक से यू नो काट लेगा, क्रॉप कर देता ऑटोमेटिकली, क्रॉप कर देगा. वेरी राइट. तो ये भी एक मशीन लर्निंग का एग्जांपल हुआ. So Shivam, then Google Lens also can be considered of one of the example, right? Absolutely. Google Lens is also machine learning. It involves machine learning. Okay. And last thing is automatic language translation. तो इसका एग्जाम्पल आप खुद से एक बार सोचिए. ये भी आपने, मुझे विश्वास है, आपने कहीं ना कहीं यूज जरूर किया होगा. गूगल ट्रांसलेट. वेरी राइट, गूगल ट्रांसलेट. तो देखिए, मतलब मुझे लगता है आपको पक्का इन सबके एप्लीकेशन पता थे. मतलब जितनी भी चीजें, मुझे ऐसा कहीं लगा कि आपको एकदम न्यू चीज बताई मैंने. इट्स जस्ट दैट आप उसको मशीन लर्निंग से रिलेट नहीं किए. Exactly. Right? Yes. So that's why हम कहते हैं कि मशीन लर्निंग आपके आजकल चारों तरफ है, बस हमें एहसास नहीं होता. तो होपफुली आपको इंटरेस्ट होगा, मतलब कुछ ना कुछ में आपको इंटरेस्ट होगा कि आखिर हो क्या रहा है, क्या क्या एप्लीकेशन बन रहे हैं. तो जरूर यू नो, जिसमें भी आपको इंटरेस्ट हो उसके बारे में और पढ़िएगा. कुछ नहीं तो इससे मतलब यू नो, अपना खुद का इंटरेस्ट डेवलप होता है कि आखिर हो क्या रहा है. तो मे बी लाइक कुछ अपन कोर्स में इसके बारे में बातें करेंगे, आप रिलेट करोगे तो आपको एक इंटरेस्ट आएगा. यस सर. राइट राइट. ओके, वेरी नाइस. तो यू नो लाइक ये तो हुआ मशीन लर्निंग का बात. बट मेजर लाइक वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ मशीन लर्निंग जो यहाँ हम देख रहे हैं कि आखिर हम उसको जॉब में कैसे यूज करेंगे, हमको उससे कौन सी जॉब मिल सकती है ये कोर्स करने के बाद और मशीन लर्निंग सीखने के बाद. बेसिकली सर, ये मशीन लर्निंग को डेवलप करना बताया जाएगा या मशीन लर्निंग के ओवरव्यू के बारे में बताया जाएगा? मशीन लर्निंग को यूज बताया जाएगा, क्योंकि मशीन लर्निंग ऐसे कोई डेवलप नहीं, मतलब कोई ऐसे डेवलप करने का कुछ नहीं होता है. आप बेसिकली कुछ लाइक यू नो, जैसे हम टूल्स की बात करेंगे जो मशीन लर्निंग का यूज करते हैं, या मशीन लर्निंग को आप जैसे थ्रू काम कर, मशीन लर्निंग को आप जिसके थ्रू प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट कर सकते हो, अपन वो टूल्स सिखाएंगे आपको, यू नो उससे रिलेटेड चीजें सिखाएंगे. तो आप बेसिकली कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप उसको सॉल्व कैसे करोगे मशीन लर्निंग के थ्रू, जो कि आपको जॉब्स में मतलब यूज आएगा. ठीक है सर, वो टूल्स का ओवरव्यू बताया जाएगा कि हाँ इन टूल्स का हम कैसे यूज कर सकते हैं. बिल्कुल, मतलब टूल्स के बारे में डिटेल्स में बताया जाएगा कि उनको यूज कैसे करना है. बेसिकल राइट, लाइक मैं उसको कॉम्प्लिकेट नहीं करूंगा, आपको मशीन लर्निंग सिखाई जाएगी. यही मैं कहना चाहूंगा. ठीक है. एनीबडी एनी अदर क्वेश्चन? ओके, इनमें से ऐसी कोई कंपनी है जिसके बारे में आपने नहीं सुना हो? मे भी, चलो ये भी अपन ट्राई करते हैं. शुरू की जो पांच कंपनियां हैं उसके सिर्फ सिंबल हैं, आप नाम बताओगे उनके? गूगल, अमेज़न, एप्पल, मेटा, विंडोज, माइक्रोसॉफ्ट. वेरी गुड, माइक्रोसॉफ्ट. वेरी वेरी गुड. तो इनमें राइट, लाइक दीज आर द कंपनीज विच यूज मशीन लर्निंग अ लॉट, लाइक बहुत ही ज्यादा फ्रीक्वेंटली यूज करती हैं और यू नो बहुत ही कॉमन है मशीन लर्निंग का यूज इन कंपनीज में. साथ में अपनी नेटफ्लिक्स हो गई, एनवीडिया है, टेस्ला है, ट्विटर हो गया, उबर हो गया, MI, ये कंपनीज तो मशीन लर्निंग बहुत ही ज्यादा फ्रीक्वेंटली यूज करती हैं. बट इसके अलावा राइट, आजकल क्यों मशीन लर्निंग की इतनी डिमांड है? उसका मेजर रीजन है क्योंकि आजकल इतने सारे स्टार्टअप्स हैं जो कंप्लीटली AI के अराउंड बिल्ट हैं, राइट? और उनमें डेटा, बिकॉज आजकल हर तरफ इतना सारा डेटा है, राइट? यू नो फेसबुक, आपने जैसे कभी, आप आई होप लाइक मुझे लगता है आपने सुना होगा कहीं ज़ीटाबाइट्स में, मतलब यू नो ज़ीटाबाइट तो अपन सोच भी नहीं सकते कितना होता है. उतना सारा डेटा फेसबुक रोज कलेक्ट करता है, या उतना सारे मैसेजेस व्हाट्सएप पे रोज आते हैं. तो डेटा आजकल आज के समय में बहुत सारा है, तो हर कंपनी के पास काफी सारा डेटा कलेक्ट हो रहा है. बट सिर्फ डेटा कलेक्ट होने से कुछ नहीं होगा, किसी को उसको यूज करके आपको कुछ बताना पड़ेगा कि अच्छा ये डेटा से अपने को पता चल रहा है कि अपने को आगे यहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए. तो कोई उस डेटा को सही तरह से यूज करके आपको मदद कर पाए, इसीलिए तो डेटा साइंटिस्ट चाहिए लोगों को, है ना? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Right. तो यू नो इतने सारे, लाइक आप इसमें देखिए तो काफी सारे स्टार्टअप्स के नाम है अलग अलग डोमेन्स में. मुझे लगता है मुझे उनके बारे में, काफियों के बारे में कुछ नहीं पता है कि यू नो कंपनी के बारे में, बट मे बी आपने उनके नाम सुने होंगे. तो बेसिकली मेरा इस कहने का यही मतलब है कि काफी स्टार्टअप्स हैं और आजकल डेटा साइंटिस्ट में जॉब बहुत ज्यादा है, बिकॉज यू नो डेटा बहुत है और डेटा साइंटिस्ट की आजकल जरूरत काफी हो गई है. लाइक एक टाइम में जो आईटी प्रोफेशनल्स की बहुत ज्यादा जरूरत थी, आज भी है,
उसी वही मूवमेंट है आजकल डेटा साइंस का, कि आजकल डेटा साइंटिस्ट का बहुत ज्यादा है, राइट? यस सर. ओके अच्छा, तो यू नो ये तो हुआ एक ओवरव्यू की डेटा साइंस होता क्या है, डेटा साइंटिस्ट की जॉब क्या होती है. आप एआई का मतलब इंटेलिजेंट को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है. करेक्ट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. और मे बी लाइक कभी आप हो सकता है बीआई एक टर्म सुने, तो बीआई का मतलब होता है बिजनेस इंटेलिजेंस. वैसे चलो आपने ऐसे पूछा तो आईओटी किसी ने सुना है नाम, आईओटी इंटरनेट ऑफ थिंग्स. वेरी वेरी गुड, वेरी गुड. इंटरनेट ऑफ थिंग्स, तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स भी एआई से ही जुड़ा होता है. दिव्या, वुड यू लाइक टू टॉक कि वो उसमें इंटरनेट ऑफ थिंग्स में होता क्या है? सो एक बार आर्टिकल पढ़ा था लेकिन इतना कुछ एक्यूरेट नहीं पता है. नो प्रॉब्लम. तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स मतलब बहुत सारी चीजें होती हैं, आप उसको कनेक्ट करो. तो इसका सबसे लाइक एक चेन लाइक स्ट्रक्चर होता है, जैसे नहीं मैं मतलब लाइक बिटकॉइंस तो समथिंग डिफरेंट, बट इंटरनेट ऑफ थिंग्स में से सारी चीजें मतलब लाइक एक स्ट्रक्चर में चलती हैं. करेक्ट, वेरी वेरी राइट. चेन ऑफ स्ट्रक्चर होता है इसका. लाइक बेस्ट एग्जांपल है, आपने देखा होगा रूम के आजकल ना, आप रूम में आए तो अपने आप लाइट चालू हुई, अपने आप पंखा चालू हुआ, ये देखा है? मतलब हो सकता है अपने घरों में नहीं हो, बट इस बारे में सुना होगा. बट हाँ, देखा है, सुना है. करेक्ट. इसके और भी लाइक बहुत सारे एग्जांपल हो सकते हैं. इंटरनेट ऑफ थिंग्स का बेसिकली मतलब ये है कि देख, आप आए तो सिग्नल गया यू नो सेंसर से सिग्नल गया पंखे को, सेंसर से सिग्नल गया लाइट को, दोनों कनेक्टेड है. तो इसी टाइप की जब आप मल्टीपल मशीन को एक साथ कनेक्ट करें, दैट इज इंटरनेट ऑफ थिंग्स. So Shivam, like there's like I'm using a water purifier here. Okay, jo matlab it is connected and synchronized through the app. So can that also be considered? Very, very, very good. That is also Internet of Things. Okay. Right. आपके जैसे आप कभी बाहर गए, आपने घर में कैमरा लगाए, अब कोई आया तो हो सकता है आपको मैसेज आ रहा हो कि कैमरा ने किसी को डिटेक्ट किया है. This is also Internet of Things. आपका कैमरा आपके उस you know आपका मोबाइल आपके घर के कैमरे से कनेक्टेड है. समझेंगे और वो मशीन लर्निंग में कैसे अप्लाई होते हैं. तो सबसे पहले अपन शुरुआत करेंगे इंट्रोडक्शन टू मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स. यू नो मशीन लर्निंग में मैं ये नहीं कहता कि मैथ ही मैथ है और काफी मैथ आएगी, ऐसा नहीं है. बहुत ज्यादा मैथ भी नहीं होती है, पर बेयर मिनिमम थोड़ी बहुत मैथमेटिक्स जरूरी होती है, क्योंकि आखिर जितने भी मॉडल बने हैं, डेटा जितना भी होता है यूजुअली नंबर्स के फॉर्म में ही होता है. तो मैथ तो लगेगी, पर कोई बहुत डिटेल चाहिए, 12th का कैलकुलस चाहिए, ऐसा भी नहीं होगा. सर ये एक्सेल वाले में सर हम लोग को जैसे फॉर्मूलाज हैं वो तो सर जरूरी नहीं है ना कि हमेशा याद ही रहे, तो क्या इनके लिए हमको आप कुछ प्रोवाइड कराएंगे, कुछ पीडीएफ वगैरह कि जिसके थ्रू हम लोग यू नो कोई जब शीट बना रहे हैं या फिर कुछ डेटा स्टोर कर रहे हैं जो हम लोग जनरली मैनुअली करते हैं, वो एक फॉर्मूले के बेस पे हो जाएगा, तो वो सारी चीजें यू नो और मतलब याद रखने में दिक्कत होगी अभी इनिशियल स्टेज में. तो देखो एक्सेल के जो जनरल फॉर्मूला होते हैं मैक्स सम वो सब तो यू नो लाइक वो हम जरूर बताएंगे, बट मतलब कोई एडिशनल एक्सेल के बारे में एक्स्ट्रा चीज नहीं बताएंगे, कि कोई ऐसा फॉर्मूला जो अब तक कहीं नहीं हो, किसी को पता नहीं हो. या दैट कैन बी ट्रू. तो वही है कि जो अवेलेबल नॉलेज है वही इस कोर्स के बारे में थ्रू भी हम देंगे, बट मेजरली एक्सेल के थ्रू. राइट, हम जो चीज पे ज्यादा ध्यान देंगे वो है कि इतना सारा जो डेटा है उस डेटा को सही तरीके से रिप्रेजेंट कैसे करना है. वो डेटा बेसिकली अगर आप उसमें कुछ मशीन लर्निंग का लगाना है तो एक्सेल के थ्रू आप वो कैसे करेंगे. एक अच्छी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन कैसे बनेगी. करेक्ट, लाइक उसका इन सब में यूज हो जाएगा. राइट, वेरी राइट. यूज के थ्रू करेक्ट, अच्छे ग्राफ्स कैसे बनाएंगे. कई बार यू नो जैसे दो डेटा को रखा, जरूरी तो नहीं होता ग्राफिक्स वगैरह. करेक्ट, तो वेरी राइट, यू आर राइट. सो लाइक इट्स लाइक कोई मशीन लर्निंग मॉडल अपन एक्सेल में नहीं लगाते, बट हो सकता है राइट आपको डेटा हो दिया हो पर आपको उससे कुछ इमीडिएटली कोई अच्छी इनसाइट चाहिए, तो अपन जैसे आगे बात करेंगे कि आप उसका मीन निकाल लो, आप उसकी कुछ और पैरामीटर्स निकालो डेटा के बारे में जो कि आप प्रेजेंट करो, तो उससे अपन कुछ समझ पाए कि अच्छा मीन इतना है तो डेटा में ऐसा ऐसा कुछ होगा. उस टाइप की चीजें जो यू नो मशीन लर्निंग से जो रिलेटेड चीजें हैं एक्सेल के थ्रू, उस वो अपन पूरी सिखाएंगे. ओके सर. राइट, सिमिलरली पाइथन आप
आप में से कोई जानता है मतलब यूज किया है पाइथन? Never, sir. Python, SQL, machine learning, ये सारे तो बहुत fancy terms लग रहे हैं. सर इनको सब आप मतलब like basic से हम लोग को पूरा बताएंगे कि कैसे ये programming होती है. Correct, absolutely. Basic से पूरा. Okay. Python is a coding, sir. Correct. Python is a programming language. Yes. और ये जो numpy है पांडा से Python का ही part है. तो SQL basically एक SQL भी एक programming language है, but इसका majorly use क्या होता है कि ये जो जितना भी इतना सारा data collect हो रहा है, ये usually databases में collect होता है, बड़े-बड़े मतलब जैसे अपने अनाज, अगर अपने पास गेहूं होता है, अनाज होता है, तो अपन उसको warehouse में रखते हैं, ऐसे data को रखने के लिए भी data के warehouse बने हुए हैं, you know, जहाँ पे बहुत सारे बड़े-बड़े computers होते हैं और उसमें data store होता है, तो उस data को वहाँ से निकालना कैसे है, extract कैसे करते हैं data, वो उसके लिए SQL अपन use करते हैं. सर्वर से डेटा निकालने के लिए एसक्यूएल यूज होती है. ये नंपी क्या है? नंपी इज बेसिकली पार्ट ऑफ पाइथन. यू नो जैसे पाइथन में कोई जैसे आपको बहुत ज्यादा नंबर्स पे काम करना है तो एक नंपी लाइक की लाइब्रेरी होती है, लाइक बेसिकली पाइथन का एक हिस्सा मानो, जिससे आप नंबर्स पे बहुत आसानी से काम कर पाओगे. वाज आई क्लियर? यस सर. राइट, एंड डू नॉट बॉदर, लाइक मे बी टर्म्स एकदम आपको अजीब लग रहे हो अभी, उतना समझ नहीं है, बट जैसे जैसे अपन हैंड्स ऑन करेंगे आपको मुझे पूरा विश्वास है बेहतर समझ में आएगा. तो बेसिकली राइट, पाइथन लाइक अगर आपको पाइथन आती है तो मैं कहूंगा आपको आधी मशीन लर्निंग तो तभी आ गई, क्योंकि मशीन लर्निंग की मेजर चीजें अपन पाइथन में ही करते हैं. ऑनेस्टली अगर मैं आपको बोलूँ तो अगर आपको एक्सेल नहीं आता, आपको अगर कुछ भी नहीं आता और आपको सिर्फ पाइथन भी आती है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप पूरी मशीन लर्निंग सीख जाओगे पाइथन पे, क्योंकि आप सब कुछ कर सकते हो. आप ग्राफ बना सकते हो, आप डेटा पे जो एनालिसिस करना है एनालिसिस कर सकते हो, आप जितने भी एप्लीकेशन अपन ने डिस्कस किए कि कोई फोटो देख के यू नो वो फोटो पे कोई मॉडल लगे या कोई मेडिसिन में कोई प्रिडिक्शन करना हो, सब कुछ आप पाइथन से कर सकते हो. तो मैं तो आप मतलब आगे अगर आप भविष्य में भी पाइथन को आप बिल्कुल मशीन लर्निंग से सिनोनिमस समझना, दोनों एक ही बात हो गई अपने लिए आपसे. राइट ओके सर, इसमें कोडिंग इंक्लूड होगा? करेक्ट, पाइथन के थ्रू ही मतलब अपन कोडिंग पाइथन में ही करते हैं, लाइक पाइथन लैंग्वेज हुई जिसमें अपन कोडिंग करेंगे. यस सर. एसक्यूएल में? एसक्यूएल भी वही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गई जिसके थ्रू अपन कोडिंग करते हैं. नहीं सर, ये तो कोडिंग लैंग्वेज है, दैट आई नो, बट द थिंग इज कि मतलब इसका यूज क्या होगा, लाइक इससे हम क्या कहां पे यूज कर सकेंगे इसका? SQL में अपन SQL में क्या होता है, लाइक जैसे बहुत सारा डेटा जो भी स्टोर होता है वो डेटा वेयरहाउसेस में स्टोर होता है, सर्वर्स में आपने सुना होगा बहुत सारा डेटा स्टोर होता है. तो सर्वर से वो डेटा निकालते कैसे है, यू नो कि भाई सर्वर में आपको पता है कि एक टेबल है जिसमें यू नो पेशेंट्स का डेटा स्टोर है, तो पेशेंट्स का डेटा मैं सर्वर से उस टेबल से निकालू कैसे, उसको सर्वर से कनेक्ट करने के लिए और सर्वर से डेटा उस टेबल से वो डेटा निकालने के लिए SQL अपन यूज करते हैं. मेजरली डेटा को निकालने के लिए SQL यूज होती है. और लास्ट में पावर बी आई, यू नो पावर बी आई मेजरली क्या है, अपन यूजुअली कभी पीपीटी में अगर अपन कोई चीज बनाए या एक्सेल में अपन बनाए तो ग्राफ्स बनते हैं पर वो बहुत सुंदर नहीं बनते. और आजकल अपन जब आप अगर कोई बहुत ही हाई फाई पीपीटी देखो तो बड़े एकदम अनयूजुअल टाइप के बहुत ही अच्छे अच्छे इमेजेस होते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे ग्राफ्स होते हैं. तो पावर बी आई वही टूल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट का ही है टूल है जिसके थ्रू आप बहुत अच्छे तरीके से अपने डेटा को प्रेजेंट कर सकते हो. सर जैसे कि ग्राफिक एनिमेशन जो लोग अपने प्रेजेंटेशन में यूज करते हैं, मतलब right. ये हम यहां से यूज करके बना सकते हैं. करेक्ट, पावर बीआई को यूज करके आप बना सकते हो. ओके तो ये अपना लाइक आप जैसे आपको पता होगा 52 वीक का अपना कोर्स है, हर वीकेंड अपने दोनों वीकेंड्स पे अपनी क्लास होगी, तो अपन 52 वीक्स में ही अपन ये सभी चीजें कवर करेंगे. राइट right? यस सर. अभी इसके बारे में आपको कोई क्वेश्चन? नो सर. नो, वेरी नाइस. ओके तो अब अपन मतलब आज का जो अपना मेजर जो कोर्स वर्क है उसकी शुरुआत करते हैं. तो जो अपन पहली चीज जैसे कि मैंने बताया कि अपन पढ़ेंगे वो है मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स, बेसिकली दो टर्म वो डेटा साइंस में कैसे यूज में आती है. राइट right? तो पहले ही मतलब मैथमेटिक्स तो मुझे विश्वास आपको पता होगा, स्टैटिस्टिक्स नाम सुना है? आप मतलब स्टैटिस्टिक्स आप समझते हैं कि उसका अगर कोई स्टैटिस्टिक्स बोल रहा है तो उसका किस रेफरेंस में यूज हो रहा है शब्द का मतलब?
जनरली ट्रेडिंग के ग्राफ्स देख के उसी से समझते हैं. हाँ ओके. स्टैट्स पुल आउट करने के लिए. करेक्ट. तो वो स्टैट्स आपने बोला स्टैट्स पुल आउट करने के लिए, तो स्टैट्स है क्या? किसी भी चीज का स्टैट्स हो सकता है सर. करेक्ट. तो वही जैसे किसी भी चीज का स्टैट्स हो सकता है, तो किसी भी चीज का मतलब स्टैट्स का मतलब क्या हुआ? किस कोई एग्जैक्ट डेटा मतलब रेशियो चीज कितने रेशियो में. हाँ रेशियो कह सकते हैं. करेक्ट. राइट. तो मतलब डेटा के बारे में कोई इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स कि भाई डेटा का एवरेज कितना आ रहा है, इतने 3 हफ्ते से स्टॉक का एवरेज कितना जा रहा है, उसका मैक्सिमम कितना था, मिनिमम कितना था, ऐसी चीजें. राइट. यस. राइट. तो यही ये बिल्कुल सही कहा आपने, यही स्टैटिस्टिक्स है. मतलब डेटा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स. तो यू नो सबसे पहले लाइक अपन मैथ की शुरुआत कर रहे हैं. बहुत सारी चीजें मुझे विश्वास है बहुत बेसिक होंगी, बट आर यू कंफर्टेबल विद जितनी भी टर्म्स इस स्लाइड में है अभी? Yes, sir. Sir, ये सब पढ़ाएंगे लाइक नंबर सिस्टम? नहीं, ये सब नहीं पढ़ाएंगे. जस्ट लाइक जानने के लिए कि आपको मैथ का कितना लाइक वही है कि एकदम बेसिक से शुरुआत करें, ताकि सभी बट होपफुली इन सभी टर्म्स से आप कंफर्टेबल है. एवरीबॉडी? यस सर. ओके. मे बी जस्ट मैं एक ही टर्म पिक कर रहा हूँ. एब्सोल्यूट वैल्यू कौन समझाएगा क्या होता है? नीरज सर मेरे मैथ्स इतनी अच्छी तो नहीं है, बट किसी भी लाइक किसी भी मतलब उसका एब्सोल्यूट जो वैल्यू निकालना होता है. करेक्ट. तो जैसे मैं आपको बोलूं -3 का एब्सोल्यूट वैल्यू कितना होगा, तो आप क्या जवाब देंगे? सर नॉन नेगेटिव है ये, मतलब नहीं होगी एब्सोल्यूट वैल्यू आई गेस. नहीं नहीं. तो -3 का एब्सोल्यूट वैल्यू होता है 3, मतलब हां मतलब ये जब मॉड लग जाता है तो उसका यूज होता है ना. करेक्ट. तो बेसिकली अल्टीमेटली हमको पॉजिटिव वैल्यू मिलनी चाहिए. करेक्ट. करेक्ट. तो एब्सोल्यूट वैल्यू का ये मतलब होता है कि उसका मैग्नीट्यूड कितना है. आप साइन मत देखो, सिर्फ ये देखो कि उसका मैग्नीट्यूड कितना आ रहा है. तो जैसे 3 का एब्सोल्यूट वैल्यू कितना हुआ? 3. वेरी गुड. और -5 का? 5. और 0 का? 0. वेरी गुड. तो बस यही है एब्सोल्यूट वैल्यू. और भी जैसे यू नो एब्सोल्यूट वैल्यू एक्चुअली क्या है, यूजुअली काम में आ जाती है. तो आगे भी अगर ऐसे कोई टॉपिक में आपको मैथ से रिलेटेड डाउट हो तो बिंदास तभी पूछ लीजिएगा. तो अपन इसके साथ नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं. राइट. तो अभी अपन एकदम यू नो स्टैटिस्टिक्स के कॉन्सेप्ट्स शुरू करते हैं. तो एक होता है स्टैटिस्टिक्स में मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी. तो क्या आपको क्या लगता है उस मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होती है वो है मीन. तो मीन या फिर अपन उसको कॉमन भाषा में कहते हैं एवरेज. तो आप क्या समझते हैं एवरेज से? सम ऑफ ऑल द गिवन नंबर्स और डिवाइडेड बाय द टोटल नंबर. नंबर्स. वेरी वेरी गुड. Correct. That is absolute right definition. By the way, like I think यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि सभी stock market के बारे में बहुत अच्छे से मतलब जानते हैं. Maybe अपन उसी के example ज़्यादा use करेंगे. मैं सही बोल रहा हूँ? Yes, no sir. Yes. मतलब इतना कोई idea नहीं है. नहीं, market नहीं, prediction का कोई idea ही नहीं है. नहीं, no problem. Like market prediction उस type का नहीं. मतलब like usually numbers जब भी मैंने देखा अधिकतर लोगों ने stock से related example दिए. तो इसीलिए okay. मैंने पूछा कि जस्ट एग्जांपल देने के लिए मे बी मैं उनको चुनूंगा. okay, तो बिल्कुल आपने सही समझाया दिव्या. मीन का मतलब क्या होता है, आपके पास बहुत सारा डेटा है और डेटा यू नो नंबर्स के फॉर्म में है. तो आपके पास मान लीजिए 100 नंबर है और आपको पूछे कि नंबर्स का मीन कितना है. तो मीन का मतलब है एवरेज. आप मतलब सभी नंबर्स को आप सम कर दो और डिवाइड करो, डिवाइड बाई टोटल नंबर ऑफ नंबर्स. तो इसका मतलब अगर अपन समझे कि अगर अपन कर क्या रहे हैं, तो अपन ये बताने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि अगर मेरे पास 100 नंबर है तो एवरेज वैल्यू कितनी आ रही है. मतलब यू नो इसको मैं सही तरह से अगर समझाऊं तो आप इतने सारे नंबर है और आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर मैं उतने सारे नंबर को एक नंबर में रिप्रेजेंट करूँ कि यू नो कौन सा नंबर इन सभी नंबर्स को रिप्रेजेंट कर सकता है. तो हम यूजुअली मीन को यूज करते हैं कि भाई यही इतने सारे नंबर्स की ये एवरेज वैल्यू आ रही है, यही एक्सपेक्टेड वैल्यू है बेसिकली इतने सारे नंबर्स की. ये बात क्लियर हुई?
नहीं नो प्रॉब्लम. तो लाइक देखो अपन आई थिंक मुझे तुम आई थिंक स्टॉक का एग्जांपल काफी अच्छा है. तो मानिए आपके पास जैसे हम एक कोई स्टॉक ले लेते हैं, मानिए इंफोसिस लिया, अपने पास उसके लास्ट 100 दिन की वैल्यू है, करेक्ट? यस राइट. अपने पास मानिए लास्ट 100 दिन की वैल्यू है. अब आपको उस बेसिस पे कुछ डिसीजन लेना है, तो आप कौन सी, आपके पास 100 दिन की वैल्यू है तो आप हर एक वैल्यू को तो बैठ के नहीं देखोगे, राइट? तो आपको उस पे से कोई डिसीजन लेना है कि अच्छा भाई 100 दिन की वैल्यू है तो अब मैं भविष्य कैसा जाएगा, अच्छा जाएगा बुरा जाएगा, तो आप क्या चीज यूज कर सकते हो? सर उसमें से फिर हम एवरेज चेक करेंगे कि लगभग हमारा एवरेज क्या जा रहा था, यानी कि इतने से नीचे जा रहा था या इतने से ऊपर. करेक्ट, एक्सीलेंट. अपन एवरेज करेंगे बेसिकली, राइट? तो एवरेज अपन कैसे करते हैं? सर एवरेज के लिए जो जैसे अगर हमें अगर 100% है कुछ चीज, तो अगर एवरेज में देखना है कि लाइक समथिंग अबाउट 50% किया जा रहा है, तो हम फार्मूले कुछ ऐसे यूज करेंगे जो उतने के नीचे नहीं, मतलब मिनिमम इतना होना चाहिए और मैक्सिमम कितना होना चाहिए. करेक्ट करेक्ट. तो बेसिकली राइट, एवरेज का मे बी अपन फॉर्मूले पे लेट बाद में जाएंगे, बट एवरेज का मतलब यही हुआ कि यू नो इतना अगर आपके पास कोई डेटा है तो उसकी एक कुछ जनरल वैल्यू कितनी आ रही है, मतलब किस रेंज एक सही एकदम, मतलब थोड़े अपने नॉर्मल शब्द में बोलूं तो उस डेटा की एक जनरल वैल्यू क्या जा रही है. एक दूसरा अच्छा एग्जांपल है कार माइलेज, राइट? अपन हर रोज का माइलेज तो नहीं देखते कि कार कितना दे रही है, बट एक एवरेज नंबर अपन देख सकते हैं कि अच्छा 100 दिन में कभी 10 दिया, कभी 12 दिया, कभी 10 दिया, कभी 12 दिया, एवरेज मिला के 11 पे बैठ रहा है, राइट? तो ये अपना बेसिकली मीन से मतलब होता है. मीन का एक फॉर्मूला होता है, यू नो लाइक एवरेज को आप समझिए कि इस तरह से अपन परिभाषित करते हैं कि आपके पास अगर जैसे 100 डेटा पॉइंट है तो आप सबसे पहले उन सभी को जोड़ लो, और फिर जब एक बार जोड़ लेने के बाद आप उसको डिवाइड करोगे, डिवाइड बाय, क्योंकि आपके पास 100 डेटा पॉइंट है तो आप उसको 100 से डिवाइड करोगे. तो आप इसमें कर क्या रहे हो कि यू नो जैसे आप बेसिक मैं यू नो कि मीन को क्या फॉर्मूले के अलावा और तरह से समझाना थोड़ा मुश्किल होता है, बट एग्जांपल से आई थिंक अपन बेस्ट समझ सकते हैं कि बेसिकली अपन करना क्या चाह रहे हैं. अपन उस चीज की जनरल वैल्यू पता करना चाह रहे हैं. तो जैसे अपन एक कार का एग्जांपल लिया कि भाई 100 दिन का डेटा है कि आज मानिए अपन ने इतनी गाड़ी चलाई इतना माइलेज आया, इतनी गाड़ी चलाई इतना माइलेज आया. तो अब अगर अपने को समझना है कि गाड़ी अच्छी है या बुरी है तो अपन क्या करेंगे, अपन उसका एवरेज ले लेंगे कि भाई माइलेज पहले दिन 11 था, आज 10 है, फिर 12 आया. तो इसका अगर अपन ने एवरेज लिया तो कितना होगा, 10 11 और 12 का एवरेज 11. देखो तो अपन 10 11 और 12 अगर अपन तीनों को जोड़े तो कितना होता है, एवरेज इज कमिंग एज 11. करेक्ट. तो इफ वी ऐड, बेसिकली इफ वी ऐड 10 11 एंड 12 तो कितना, हाउ मच डज सम इक्वल्स, 33. वो उसको अपन मीडियन बोलते हैं, वो अपन आगे स्लाइड में पढ़ेंगे. बट एक लॉजिकल वे में भी जैसे हम लोग को जो बताते हैं सर लोग, वो उसमें भी ये कहते हैं कि लाइक जो एक जैसे बहुत सारे हमारे पास नंबर्स हैं तो जो मिडिल टर्म आता है वो हमारा एवरेज रहता है. करे करे तो और वो एक्यूरेट रहता है मोस्ट ऑफ द टाइम. एक्यूरेट रहता है मोस्ट ऑफ द टाइम, ये आपने सही बोला. बट राइट, देखो मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दूंगा, मतलब यहां पे ये कितना यूजफुल है ये वो आप बताएंगे. हां बिल्कुल सही, लाइक यू नो मे बी लाइक आपने बिल्कुल सही बोला, बट मैं लाइक यू नो यूजुअली लोगों के ये कंफ्यूजन हो जाता है कि मिडिल का जो नंबर उठा लो तो यूजुअली वो मीन के बराबर, मतलब वही एवरेज होता है. तो बस मैं वही बोल रहा कि ऐसा देखो जरूरी नहीं है. मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देके बताता हूँ. मानो कि आपके पास यू नो एक नंबर लाइन है, नंबर लाइन अपन सब समझते हैं. मान लो ये मानो 1 से शुरू हुई और 10 तक गई, राइट? 10 तक गई और अपने पास अधिकतर नंबर यू नो 1 से 3 के बीच में आ रहे हैं, और मात्र 2-3 नंबर है, 1 आया 5 और 1 आया 7 और लास्ट में 1 आ गया 10. करेक्ट. मान लो अपने पास ऐसा डेटा आया कि अपने पास 100 पॉइंट है तो 90 पॉइंट तो 1 से 3 के बीच में आ गए और बाकी 1-2 पॉइंट इधर उधर आ गए बाद में. ऐसा डेटा आ सकता है अपने पास, है ना?
यस सर करेक्ट. तो इसमें अगर अपने को मीन निकालना पड़े तो आपको क्या लगता है मीन किस तरफ जाएगा? अगर मैं एक मानो पांच को मैं सेंटर लाइन बोलूं तो आपको क्या लगता है पांच के लेफ्ट जाएगा कि पांच के राइट जाएगा? पांच के लेफ्ट जाएगा सर. पांच के लेफ्ट जाएगा, वेरी गुड, क्योंकि अधिकतर वैल्यू पांच के लेफ्ट में ही है. एग्जैक्टली. बट अगर अपन 1 से 10 के बीच में देखें तो मिडिल वैल्यू क्या आती है? 5. बट मीन लाइक वही है कि मीन जरूरी नहीं कि आपके पास यू नो इतने सारे five. हाँ मीन 5 आया, जो नंबर्स है उसके बीच की वैल्यू मीन बन के आए, ऐसा जरूरी नहीं होता. करेक्ट, मतलब जो चीज बहुत बार आएगी यूजुअली एवरेज उसके आसपास बैठेगा. सही बात है. बट आप बेसिकली आप एवरेज का कॉन्सेप्ट समझे राइट? मे भी देखो अपन जैसे भविष्य में अपन इसके बहुत सारे एप्लीकेशन लेंगे और एक्चुअली देखेंगे कि मशीन लर्निंग में यूज कैसे आता है. बट फॉर्मूला वगैरह क्लियर हुआ कि मीन डिफाइन कैसे हो रहा है? यस सर. ओके सर, एक बार फिर से बता दीजिए. हाँ कोई बात नहीं. तो देखो जैसे अपने पास मानिए तीन नंबर है 10, 11 और 12 और अपने को इस पे एवरेज निकालना है तीनों नंबर का, तो अपन कैसे निकालेंगे? दस ग्यारह और बारह को प्लस करेंगे मे भी. करेक्ट. और अभी आपने बताया था जैसे नंबर ऑफ वो उसमें तीन हो गया और जो एन के ऊपर हुआ वो उसमें क्या रखेंगे? एन के ऊपर ही अपन प्लस रखेंगे वो जो. अच्छा मे भी मेरे को ये समझाना था. ये देखो सिग्मा राइट, जब भी ऐसा सिंबल आप देखो इसका मतलब होता है अपन उसे सम कर रहे हैं. राइट, ये जो सिंबल होता है ना इसे अपन सिग्मा बोलते हैं, इसका मतलब है सम कर रहे हो आप. तो आप सभी नंबर्स को सम कर रहे हो. तो आप 10, 11, 12 को जोड़ेंगे तो कितना बना आपका? 33. 33, वेरी गुड. और आपके पास कितने नंबर थे? तीन. तीन. तो आप अगर आप 33 को 3 से भाग देंगे तो कितना बनेगा? ओके 11. तो वो ही आपका एवरेज बना. अपन इसको ऐसे कैलकुलेट करते हैं. समझे आप प्रश्न? हाँ सर. बट लाइक देखो उसका एक्चुअल मतलब क्या निकल रहा है वो सब अगर अभी क्लियर नहीं है तो कोई बात नहीं, अपन इसके बहुत एग्जांपल्स देखेंगे. आई होप बाकी बिल्कुल क्लियर हो जाएगा. बट फॉर्मूला एक ऐसी है जो उम्मीद है आपको समझ में आना चाहिए. तो अगर अपन नेक्स्ट पे जाए तो दूसरा लाइक यू नो ये एक और ज्योमेट्रिक मीन हो गया. ये यू नो मैं अगर अपने अनुभव से बताऊं तो ये बहुत ही कम काम में आता है. तो अगर आपको समझ नहीं भी आए तो कोई बात नहीं. बट इसको बस एक परिभाषा है कि जैसे आपके पास जितने भी नंबर हो तो आप उनको क्या मल्टीप्लाई करोगे. सबसे पहले क्या करोगे, एक मिनट में, आप सबसे पहले क्या करोगे उन नंबर को मल्टीप्लाई करोगे. तो जैसे आपके पास तीन नंबर है तो आप पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, तीनों को सबसे पहले आप मल्टीप्लाई करोगे और फिर जितने नंबर हुए आप उसकी वही रूट लोगे. तो आप समझते हो किसी चीज की 1/3 रूट लेना या 1/4 रूट लेने का मतलब क्या होता है? समझते हैं? नहीं एक्चुअली देखो कोई दिक्कत नहीं है बिकॉज ये चीज कभी मतलब आज तक मेरे को इतना समय हो गया कभी काम में नहीं आई. तो मे बी राइट लाइक अभी अपन जरूरी नहीं कि आप ही अपन इसको देखें कि उसमें थोड़ा मैथ ज्यादा लगेगा और यूज बिल्कुल नहीं है. So similarly, you know, अपन ने अभी मीन देखा. अब जैसे दिव्या आपने बोला था कि मिडिल नंबर यू नो अपन पकड़ लो कोई भी सीरीज का. Yes, sir. मिडिल नंबर को अपन कहते हैं मीडियन. कि आप कोई भी आपके पास नंबर दिए हो तो सबसे पहले आप उनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करोगे और अगर आपके पास नंबर जितने भी नंबर है अगर वो ऑड है मतलब टोटल नंबर अगर ऑड है तीन है तो आप बीच का चुन लो और अगर इवन है तो बीच के दो को चुन लो और उनका मीन निकाल लो. बेसिकली उन दो नंबर को एवरेज कर लो. तो सब मीडियन का चीज समझ रहे हैं. मीडियन का बेसिकली मतलब क्या हुआ, आपके पास एक लिस्ट ऑफ नंबर्स है और आप उस लिस्ट ऑफ नंबर्स का बीच का एलिमेंट पता करना चाहते हो तो आप क्या करोगे, सबसे पहले उसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करोगे. असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने का मतलब सब समझते हैं? यस सर. करेक्ट. सब समझते हैं? यस सर. करेक्ट. छोटे से बड़ा. बिल्कुल सही, छोटे से बड़ा. तो आपने उसको छोटे से बड़ा लिखा और
अगर फिर जैसे मानिए आपके पास ऑड नंबर है, तो ऑड ऑड का मतलब समझते हैं, ऑड नंबर्स जो दो से भाग नहीं जाता, जिनका जैसे तीन हो गया, पांच हो गया, सात हो गया, इनको अपन दो से भाग नहीं दे सकते, डेसिमल बनता है, करेक्ट? यस सर। तो अपन ये जो ऑड नंबर्स है इनमें अपन क्या करेंगे, जब भी अपने पास ऑड नंबर्स अपन बीच का एलिमेंट चुन लेंगे। जैसे मानिए अपने पास एक लिस्ट दी मैंने आपको 11 13 12, तो आप बताइए इसका मीडियन क्या होगा? बारह। बहुत अच्छे, 12 होगा। कैसे निकाला आपने? पर वो क्योंकि बीच का है ना, जो दो से डिवाइड हो रहा है। नहीं नहीं, दो से डिवाइड होने का यहाँ आपने 11, 12, 13 दिया, करेक्ट? तो जैसे मैंने बोला था 11, 13, 12, तो आपने सबसे पहले क्या किया, उसे असेंडिंग ऑर्डर में लिखा, तो क्या बना 11, 12, 13, करेक्ट? और अपने पास तीन एलिमेंट है, तो तीन तो अपने को पता है दो से नहीं जाता है भाग, तो अपन सिर्फ बीच का एलिमेंट चुन लेंगे। तो तीन का बीच का एलिमेंट कौन सा होगा, दूसरा एलिमेंट? यस सर। तो वो वैल्यू क्या है, 12 है, दूसरे नंबर पे 12 है, करेक्ट? समझे? यस सर। एक और एग्जांपल लेते हैं, तो देखो अगर दूसरे एग्जांपल में दू 2, 4, 3, 5, तो इसका मीडियन क्या होगा? 2, 4, 3, 5 मीडियन होगा 4। कैसे निकाला आपने? एक मिनट सर, 2, 4 सिर्फ ये गिवन नंबर से निकालना होता है या फिर वो एग्जैक्ट मीडियन निकालना होता है इसका? नहीं, गिवन नंबर से निकालना होता है, मतलब जो नंबर्स हैं उसी को यूज होगा। 3, 4 आएगा सर, करेक्ट? दो मतलब देखो 2, 4, 3, 5 आपने सबसे पहले उसका असेंडिंग ऑर्डर में लिखा, तो 2, 3, 4, 5 बना, राइट? अब अपने पास कितने एलिमेंट है, 4 है। यस। तो जब भी 4 एलिमेंट हो तो आप बीच का कैसे कह सकते हो भाई? बीच में तो कुछ ऐसा आता नहीं कि जिसके आजू बाजू मतलब लेफ्ट और राइट सेम नंबर ऑफ एलिमेंट आ जाए, ऐसा तो अपन बना नहीं सकते 4 में। यस। जैसे अगर अपन ने 3 ले लिया तो लेफ्ट में तो 2 ही बचा, पर राइट में 4 और 5 है, तो ये फिर बीच का तो अपन नहीं कह सकते उसको। यस, अदरवाइज तो डेसिमल में जाएगा, करेक्ट? तो अपन क्या करते हैं ऐसे केस में, बीच के 2 एलिमेंट उठाते हैं, तो इस केस में अपन 3 और 4 दोनों को लेंगे, मान लो मतलब 3 और 4 को अपन एक साथ उठा रहे हैं, तो फिर अगर आप 3, 4 के राइट में देखो तो भी सेम नंबर ऑफ एलिमेंट है, लेफ्ट में देखो तो भी सेम नंबर ऑफ एलिमेंट है, करेक्ट? यस। और 3, 4 अपन ने जो दोनों उठाए अपन उसको बेसिकली ऐड करके डिवाइड कर देंगे, मतलब अपन उनका एवरेज निकाल लेंगे, तो 3 + 4/2 कितना बना, 7/2, 3.5, करेक्ट? 3.5 ये अपना मीडियन हुआ, समझे? Yes, सब समझे, सब समझ रहे? Yes, yes. सर एक बार फिर बता देते हैं। हाँ, sure, no problem. तो देखो अपन और एक एग्जांपल लेके देखते हैं। मानिए 1, 3, 2 and 8 अगर आपके पास नंबर्स हैं। ये प्रशांत आपने पूछा था जी, तो 1, 3, 2, 8 आपके पास नंबर्स हैं, तो आपको मीडियन निकालना है। आप कैसे निकालेंगे? सॉरी टू इंटरप्ट, राइट सर, आपने कोई लाइक प्लेन शीट शेयर की है क्या, जो मेरी स्क्रीन पे नहीं दिख रही है, लाइक आप जहाँ पे ये एग्जांपल्स बता रहे हैं? नहीं नहीं, सॉरी मैम, मैं खुद ही से बोल रहा हूँ। अच्छा, आप मुझे लगा आप सर सॉल्व कर रहे हैं, मेरे को दिख नहीं रहा है। नहीं नहीं नहीं, सॉरी, मैं खुद ही से एग्जांपल बोल रहा हूँ। ओके, तो प्रशांत अपन जैसे 1, 3, 2, 5 अपने पास था, 1, 3, 2, 8 करेक्ट अपने पास थे, तो अपन मीडियन निकालना है, अपन क्या करेंगे? देखो अपन जैसे मेथड से अगर अपन जाए, सबसे पहले अपन उसे असेंडिंग में लिख लेंगे प्रशांत। तो आप 1, 3, 2, 8 को असेंडिंग में कैसे लिखोगे? 1, 2, 3, 8 गुड, 1, 2, 3, 8 और अब कितने एलिमेंट्स अपने पास? 4, 4 तो 4, जब भी 4 एलिमेंट हो, 6 एलिमेंट हो, तो अपन बीच का एलिमेंट कैसे बता सकते हैं कि बीच में कौन सा आ रहा है?
अपन नहीं बता सकते ना. देखो जैसे अपने पास अपन ने असेंडिंग में लिखा तो 1, 2, 3, 8 है. अब अपन बोले दो बीच का है तो दो के लेफ्ट में तो एक ही बचा और राइट में तो दो एलिमेंट है 3 और 8, तो ये बीच का तो नहीं हुआ. वैसे 3 भी बीच का नहीं होगा क्योंकि उसके लेफ्ट में दो एलिमेंट है पर राइट में एक ही है. तो अपन क्या करेंगे, अपन बीच के दो एलिमेंट उठाएंगे तो अपन 2 और 3 दोनों को उठाएंगे. अब अगर अपन 2 और 3 को एक साथ माने तो 2 और 3 के लेफ्ट में कौन है, सिर्फ 1 है और राइट में कौन है, सिर्फ 8 है. तो अपन 2 और 3 दोनों को उठाएंगे और 2 और 3 उठा के अपन उनका एवरेज ले लेंगे. तो बेसिकली 2 + 3 / 2 कितना बना, 2.5. वेरी गुड. अब क्लियर हुआ आपको प्रशांत सर? 2 और 3 को प्लस कर लेंगे और बाई 2 कर देंगे ना. करेक्ट. ठीक है सर. क्लियर? ओके. तो अगला जो अपना मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है वो है मोड. मोड क्या होता है, बेसिकली आपको जब भी बहुत सारा डेटा दिया हो तो जो नंबर सबसे ज्यादा बार आ रहा है वो मोड है. आई थिंक ये सबसे इजी होता है अंडरस्टैंड करने के लिए. ये बात क्लियर हुई? जैसे मैं एक सबसे अच्छा एग्जांपल दूंगा, 1, 1, 2, 3, इसमें बताइए मोड क्या है. 1, 1. वेरी गुड, क्योंकि वो ज्यादा बार आ रहा है. अब अगर अपन और ले 1, 2, 3, 2, मोड क्या हुआ, 2. 1, 1, 2, 2, 3, 2, 2, 2 क्यों हुआ? नहीं, दोनों ही हुए. 1, 1 भी हो रहा है. करेक्ट. 2 भी हो. वेरी राइट, दोनों ही हुए. तो ऐसे केस में क्या, मोड के केस में अपन दोनों को लिख देते हैं, मतलब अपन एवरेज नहीं करते. अगर दो नंबर बराबर बार आ रहे हैं तो अपन दोनों को लिख देंगे, यू नो. तो इसका आंसर होगा 1 और 2, राइट? 1 और कॉमा 2. 1, 2, करेक्ट. तो यू नो इस तरह से कई बार आपने देखा होगा ऐसे डेटा, राइट? जैसे मानो कि ये डेटा है कि कित एक पर्टिकुलर एज ग्रुप में कितने लोग हैं. तो जैसे मोर देन 90 दो लोग हैं. एक आपने एक आप किसी के कोई होटल में गए और वहां पे मोर देन 90 दो लोग थे. 60 से 69 के बीच में 3 लोग थे. 40 से 49 के बीच में 5 लोग थे. सिमिलरली 70 से 79 के बीच में 5 लोग थे. तो इसमें बताइए मोड क्या होगा इस डेटा के लिए. 5 और 9. करेक्ट. हाँ, मतलब बेसिकली 50 से 59 और 80 से 89, राइट? लास्ट के दोनों. करेक्ट. yes. बिल्कुल सही, यही मोड है. मोड आई थिंक सबसे आसान होता है. अब देखिए, अपन ने जितने भी मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी बात की तो इसमें जैसे अपन ने शुरू में देखा, कहीं ना कहीं अपन बीच की जो चीज है डेटा के लिए एक नंबर जो रिप्रेजेंट कर दे, अपन इस टाइप की चीज समझने की कोशिश कर रहे थे, राइट? करेक्ट. कि डेटा के बेसिकली बीच का चीज क्या है या डेटा का एक जनरल वैल्यू कितनी आ रही है डेटा को लेके. यस सर. करेक्ट. ये अपना मेजर उद्देश्य था मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी से. पर अब अगर अपन मेजर ऑफ स्प्रेड की बात करें तो मेजर ऑफ स्प्रेड ये बताता है कि डेटा में डेटा कितना फैला हुआ है, बेसिकली कहां से लेके कहां तक जा रहा है, राइट? ओके सर. मतलब जैसे देखो अपने मेजर ऑफ स्प्रेड, देखो तो अपन ने अभी मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी की बात की, इसमें अपन ने 3 चीजें पढ़ी. सबसे पहले तो मैं यही पूछूंगा, कौन सी चीजें अपन ने अभी पढ़ी मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी की? अपन ने 3 फॉर्मूले देखे जो यूजुअली यूज होते हैं सेंट्रल टेंडेंसी बताने के लिए. तो वो कौन सी चीजें हैं? मीन, मोड, मीडियम. एक्सीलेंट. मीन, मोड और मीडियम. अब अगर अपन मेजर ऑफ स्प्रेड की बात करें तो इसका मतलब है कि डेटा में कितना फैला हुआ है डेटा. तो इसमें एक चीज होती है रेंज. मेजरली अपन रेंज को मेजरली देखेंगे. तो रेंज क्या होती है, डेटा में कौन सी मैक्सिमम वैल्यू है माइनस डेटा में कौन सी मिनिमम वैल्यू है, मतलब डेटा यहां से लेके यहां तक फैला है. तो अगर मैं आपको डेटा दूं 1, 3, 2, 5 तो इसका रेंज क्या है? फोर. गुड, 4. तो मैक्सिमम वैल्यू थी 5, मिनिमम वैल्यू थी 1. तो रेंज कैसे निकली, अपन ने मैक्सिमम माइनस मिनिमम को सबट्रैक्ट कर लिया. मतलब बेसिकली डेटा 4, मतलब इतना फैला हुआ है कि भाई 5 से लेके 1 से लेके 5 तक जा रहा है.
राइट? यस सर. ओके, तो मे बी अगर मैं नया डेटा दूं 2, 6, 4 and 8, तो नया आप बताओ कि इसका आंसर, इसका रेंज कितना होगा? 6. वेरी गुड, 6 होगा. तो रेंज का कॉन्सेप्ट सबको समझ में आया? यस सर. यस सर. ओके वेरी गुड. तो ओके ये हो गया एक रेंज का. एक और चीज होती है क्वांटाइल, बट वो अपन क्या कर, आपने प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन सुना है? प्रोबेबिलिटीज? यस सर. तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन आप समझते हैं, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, यू नो गॉसियन क्या होता है, ये सुना है आपने? नो सर, ये नहीं सुना. नो नो प्रॉब्लम. तो अपन एक बार वो करेंगे, उसके बाद लाइक सेंट्रल टेंडेंसी में और भी चीजें होती हैं जैसे कि क्वांटाइल्स वगैरह, वो अपन तब पढ़ेंगे. बट एक और मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का जो बहुत ही कॉमन है वो है स्टैंडर्ड डेविएशन. तो मेजरली स्टैंडर्ड डेविएशन जब भी आपको कोई पूछे तो ये उसका फॉर्मूला है. तो अपन इस निकाल कैसे रहे? देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन का जरूरी नहीं है कि आप यू नो अभी आप समझ जाओ कि स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब क्या निकल रहा है, बट इसका मोटा माटी मतलब यही होता है कि डेटा अपने मीन से कितना फैला हुआ है. अगर मैं इसे आपको थोड़ा ड्रॉ करके बताऊं तो देखो, अगर आपके पास ऐसा डेटा है, सबसे पहले तो ये ग्राफ का मतलब समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? हाँ. क्या प्रशांत आपने बोला ये? सर एक टाइम पे काफी ज्यादा है ग्राफ और एक टाइम पे लो गया और फिर हाई हो गया है तो फिर नीट लो हुआ. करेक्ट. तो इस ग्राफ के थ्रू बेसिकली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि जैसे मानिए, एक मिनट मैं ढंग से ड्रॉ करता हूँ. देखो मानो कि अपना डेटा यहां से लेके यहां तक है, ओके, और अपन जानते हैं कि बीच में मानो डेटा में खूब सारे पॉइंट्स हैं, बहुत सारे पॉइंट की वैल्यू बीच वाली आ रही है, फिर थोड़े पॉइंट इधर है, थोड़े पॉइंट इधर है, थोड़े पॉइंट यहाँ है और थोड़े पॉइंट यहाँ है. मानो अपने पास ऐसा डेटा आया, राइट? तो उस डेटा को मैं ऐसे रिप्रेजेंट करता हूँ कि यू नो मतलब बेसिकली कि भाई यहाँ पे बहुत ज्यादा है, फिर यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कम हुआ, धीरे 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 कम, और आगे यहाँ भी धीरे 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 कम. समझे? मतलब इस तरह से मैं डेटा को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ. ये ग्राफ का मतलब समझ में आ रहा है? यस सर. या तो बेसिकली आगे अपन समझेंगे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ऐसे ही अपन पता करते हैं. बट कुल मिला के अपन जानते हैं कि भाई यू नो यहाँ पे खूब सारे पॉइंट्स हैं और इधर कम हो रहे हैं. तो इस डेटा की अगर मैं आपसे बात करूं तो इसका अपन मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी देखें तो अगर एक बीच की और एक जनरल वैल्यू तो लगभग वो कहीं यहीं बैठेगी, ये बीच वाले के आसपास. यस करेक्ट, यहीं आसपास कहीं आएगी. और मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी क्या कहता है, या बेसिकली अभी अपन स्टैंडर्ड डेविएशन पढ़ रहे हैं, तो ये क्या कहता है कि मीन से डेटा कितना फैला हुआ है, मतलब यू नो यहां तक जाएं और मीन से यहां तक देखें तो ये जो वैल्यू आएगी ये यहां से मीन से यहां तक, बेसिकली जनरल सेंस में डेटा मीन मतलब अपनी एवरेज वैल्यू से इतना फैला हुआ है. समझे? कोई दिक्कत नहीं, अगर आपको एकदम क्लियर नहीं हो रहा हो अपन इसके काफी यूज केसेस देखेंगे तब ये एकदम बेहतर समझ में आ जाएगा. बट ये बेसिकली मतलब था स्टैंडर्ड डेविएशन का. तो इसको अपन निकालते कैसे? सबसे पहले अपन स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए अपन मीन को निकालेंगे, राइट? तो कोई भी आपके पास डेटा है 1, 3, 5 और 8 मानो ये आपका डेटा है, तो सबसे पहले तो अपन इसका मीन निकालेंगे. तो बताइए मीन कितना हुआ? 4. Are you sure? No. It's not 4. So it's basically 17 by 4, correct? So 4.25. So अपना mean आया 4.25. और अपने को कोई बोले स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो तो अपन उसे कैसे करेंगे?
अपन इस फॉर्मूला लाएंगे, अपन यहाँ पे सबको स्क्वायर रूट पता है, स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं? यस ये सभी मतलब स्क्वायर रूट समझते हैं? यस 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 सर। तो अपने पास कितने नंबर्स हैं यहाँ पे? फोर। फोर। तो अपन वन बाय एन माइनस वन, तो अपने पास चार नंबर है, अपन एक घटा देंगे तो कितने बचे? थ्री। तो वन बाय थ्री करा, अब अपन सम करना शुरू करेंगे। तो अपना पहला नंबर क्या था? वन, वन था yes. और yes. अच्छा चलो मे बी यू नो डेटा को आसान करने के लिए अगर मैं ये वन को फोर बना दूं तो मीन कितना बनेगा? वेरी गुड, फाइव बनेगा। तो अपना मानिए इस डेटा के लिए अपना मीन फाइव है, तो अपन को स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। सबसे पहले क्या करेंगे, पहला नंबर अपना फोर है और मीन कितना है? फाइव। तो फोर माइनस फाइव का अपन स्क्वायर लेंगे। दूसरा नंबर क्या है अपना? थ्री। और अपन फिर अपना मीन कितना है? फाइव है, तो अपन थ्री माइनस फाइव का स्क्वायर लेंगे। तीसरा नंबर क्या है? फाइव है, तो अपन फाइव माइनस फाइव का स्क्वायर लेंगे। और लास्ट नंबर है अपना एट, तो अपन क्या करेंगे? एट माइनस फाइव का स्क्वायर लेंगे। और फाइनली अपन ये सभी स्क्वायर्स को पहले जोड़ेंगे और फिर उसे डिवाइड बाय थ्री करेंगे। तो ये कितना बना? तो ये डिवाइड बाय फोर होगा ना, वो आपने चेंज किया था? नहीं, डिवाइड बाय थ्री होगा क्योंकि अपन डिवाइड किससे करेंगे? एन माइनस वन थे। अपने पास नंबर्स कितने हैं? फोर और फोर माइनस वन थ्री, एन माइनस वन, एन अपने टोटल नंबर ऑफ डेटा पॉइंट्स। तो कितना बना? एट माइनस फाइव। तो देखो फोर माइनस फाइव का स्क्वायर कितना बना? वन। थ्री माइनस फाइव का स्क्वायर? फोर। और एट माइनस फाइव का स्क्वायर? नाइन। करेक्ट, नाइन। सो वन प्लस फोर प्लस नाइन कितना हुआ? फोर्टीन। तो सर एक्स टू द बेस आई और एक्स बार एक बार बता दीजिए प्लीज। एक्स टू द बेस आई कहाँ है? ये फॉर्मूले में, ये वाला ना? हाँ, नहीं नहीं, सिग्मा वाला पार्ट नहीं, ब्रैकेट वाला पार्ट। करेक्ट। तो एक्स आई मतलब क्या होता है अपना? एक्स आई मतलब एक्स वन मतलब पहला एलिमेंट, ये जैसे फोर हो गया इसमें। एक्स टू मतलब दूसरा एलिमेंट, तीन हो गया इसमें। एक्स थ्री मतलब पांच, तीसरा एलिमेंट, तो पांच हो गया इसके इसमें। एक्स फोर चौथा एलिमेंट। तो अपन ने क्या किया? अच्छा आई इक्वल्स टू वन, ओके वो वन सिर्फ दिख नहीं रहा था। और एक्स टू द बार सर? एक्स टू द बार मतलब मीन, जो अपन ने अभी शुरुआत में निकाला था। ओके ओके सर, ओके सर। Always mean will be indicated by x bar. तो अपना आंसर जैसे अपन ने 1 plus 4 plus 9 तो कितना बना? 14 by 3. तो अपना standard deviation आ गया 14 by 3. Correct? Correct? So इस तरह से basically standard deviation निकलता है। अभी तो मैं यही बोलूंगा कि जब तक अपन एग्जांपल्स में नहीं जाते, अपन इसकी लाइव प्रैक्टिस नहीं करते, जस्ट कंसीडर इट अ फॉर्मूला, एक फॉर्मूला की तरह देखो कि यू नो स्टैंडर्ड डेविएशन निकल कैसे रहा है। अपन उसका क्या मतलब बनता है डिटेल में अपन बाद में जाएंगे। इज दिस क्लियर? यस सर। ओके, वेरी गुड। तो मैं क्या करूंगा, लाइक